Salaam viewers, Aijaz Qureshi, all the way from Toronto, Canada, with today's episode of the Aijaz Qureshi show. Today's show is very special and near and dear to my heart. Who doesn't want to know about films? That is something every single person wants to learn about. And I'm no exception. I want to learn about filmmaking. And for that, we have invited today Shafaq Ammad. She's all the way from Islamabad, Pakistan. She's an art director. She's a film writer. She has written films as well. And she is an art director with the Meditation Productions. And her feature film, Whistle, CTV jisko kehte hain, Whistle was released in February 2017, just 2 years ago. And apart from that, she has done various short films and documentaries. Great, great person. We have been connected for so long. Let's welcome our esteemed guest to the show, Shafaq Ammad. Assalamu alaikum, Shafaq. Wa alaikum assalam ji. How are you all? Alhamdulillah, I'm good. Thank you so much. We haven't even started the show yet, and comments have started pouring. We have Nadeem Ahmed Gujar, our friend. Assalamu alaikum, sir. Wa alaikum assalam. Thank you so much for hopping on the show. Our show ambassador is with us, Sadaqa Mubeen. She is a great, great person all the way from Islamabad, saying assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, Sadaqa. Thank you so much for hopping on the show. And we're going to talk about filmmaking today. That's something that everyone wants to do. So before we head to the topic, Shafaq, let me take you back to your childhood. Sure. Just picture yourself, you were like 4 or 5 or whatever, the earliest memory you have. What comes to your mind? Singing comes to my mind because I My goodness. Yeah. Wow. I was in class 1 when I sang a song on TV. On television, oh my goodness. Yeah, It was a children's show and it was all fun. So I was actually part of that. And while growing up, I was also part of Suhail Rana's extended group. You know, I was in that, the PTV Ke Bacche. So I was part of that group. PTV Ke Bacche. Right. So we used to have a lot of fun. It was like on every 14th August, on every 6th September, and on every national day. You know, we used to be there. Singing the national song, awesome, and keeping the national spirit alive. Awesome, that's great. That's awesome. Farzan Qureshi is with us, saying assalamu alaikum sir. Wa alaikum assalam. Yaar, ye assalamu alaikum to aap log likhte hain, badi achhi baat hai. I love it. Lekin sirf sir likh diya. Hum yahan par do maujood hain. Wo madam bhi maujood hain. Main bhi maujood hoon. To bhai, ek to ye ki mere sir pair nahi hain. Main bilkul ek sir pair aadmi hoon. To sir var to na kaha kare mujhe. Mera naam likh diya kare. Ye sirf assalamu alaikum bhi kaafi hai. सिर्फ अस्सलाम वालेकुम लिखेंगे तो दोनों का काम चल जाएगा. हम समझेंगे कि आपने दोनों को कहा है, तो इसलिए ये आइंदा ये कीजिएगा शो पर, ठीक है ना? तो हाँ, ये देखे ना, फैजान खान लाडला भाई, ये ट्रेंड है. ये मेरे रेगुलर व्यूअर हैं और ये ट्रेंड है. कह रहे हैं असलाम टू बोथ. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. जाफरान चेची भाई आ गए इस्लामाबाद से, बड़े प्यारे दोस्त हैं हमारे, और कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. थैंक यू सो मच जाफरान भाई. आई होप यू आर डूइंग वेल. चलें जनाब, तो हमने बात की अभी. Shafaq, we have been connected for so long over the Facebook, but I heard your voice for the first time today. You know what came to my mind? It sounds like you are a perfect match or perfect fit for a radio personality. Have you ever done any radio? Not really, no. No? Never. No. Did you ever wanted to do radio? No, never, because ever since I was really young, I was part of TV. So, you know, that was all that that's I had it. In mind. That's it. Yeah, that's about that's it. That's the next, that's a level up than radio, right? Television, level up. So never look never back, right? Thought that I could. Yeah, never. Okay, good. Awesome. Thank you so much. And we have some more comments. Farzan Qureshi saying, assalamu alaikum, sir. And ma'am, when I saw only you were live. Oh, I see. Okay, thank you so much. Yeah, appreciate it. Thank you. Shahzeb Iqbal Bhai is with us from Harunabad. He's a great, great friend of mine, runs another program, great program, Amazing People of the World, and saying assalamu alaikum to both. Wa alaikum assalam. Thank you so much. White shirt. Yeah,
white shirt and purple background, man, come on, you gotta watch. That's pretty creative. thank you. Yes, yeah, exactly. Thank you so much, appreciate it. So Shafaq, let's hop onto the topic, but before we do that, how did you get into being a writer and being an art director? I mean, those two things, where did this opportunity come from and how did you tap into it? I think the credit goes to my husband, because, you know, since he has forever been in this media industry, and I was relatively new to that. He used to work in Karachi. He's a film director. And he's a film director himself. Oh my goodness. Yeah. So he has been working in Karachi ever since. Like initially, he was associated with the dramas as well, and he has been writing screenwriting for them. Eventually, then he started doing films and short films. And as you've seen, Whistle, it was directed by Ammad Hazar. Very nice. Kya baat hai? Now, wow, zabardast. I yet have to see that movie. I haven't. I'm too bad. I should have seen that movie before we hopped onto this show. But my apologies, I couldn't watch it. But inshallah, I will definitely do that. So salute to Ammad bhai and doing great work, mashallah. इसका मतलब है मेरा भी थोड़ा सा कुछ आसपास बनता है ना, अब बिल्कुल बन सकता है. अब आप शो पर आ गई हैं तो मेरा भी कोई चांस बन सकता है. बिल्कुल जरूर, व्हाई नॉट. अच्छा, बेसिकली हम, सॉरी मैं आपको कट कर रही हूँ, बेसिकली वी लव टू डू सब्जेक्टिव फिल्म्स. सिंस विसल वाज आल्सो बेस्ड ऑन सब्जेक्ट ऑफ ड्रग ट्रैफिकिंग, इट वाज लाइक क्रॉस बॉर्डर ड्रग ट्रैफिकिंग, राइट? अच्छा, क्रॉस बॉर्डर, ठीक है. या इट वाज लाइक द नीड ऑफ द आवर. Since we witnessed it in 2016-17, that you know, this such thing was happening, how the drugs were being entered and all. So you know, it was like need of the hour. We had to do it. We went with that. So we do work on commercial films, but then again, you know, it needs to educate people. That's what we feel. It needs to be, you know, made in such a way that it spreads love. Educates people, it inspires people. बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं. That's how it should be. मैं समझता हूँ शफक के, जो देखिए, जब दूसरे मुल्कों से जो पनाह गुजीन, जिनको हम कहते हैं, जब अफगान वार हुई और रशिया जब अफगानिस्तान से लड़ रहा था, तो बहुत सारे वहां से अफगानीज फ्ली करके दे एंटर्ड इनटू पाकिस्तान. ठीक है ना, और आपको तो यू नो बेटर देन मी बिकॉज़ यू मेड अ फिल्म ऑन दिस, लेकिन जहां तक मेरी मालूमात हैं, आई स्टिल रिमेम्बर के वो अफगानीज दे पेनिट्रेटेड, दे लैंडेड इन कराची ऑल द वे फ्रॉम अफगान बॉर्डर नॉर्थ, NWFP से होते हुए पूरे दे केम टू कराची, दे ब्रॉट हीरोइन, राइट? या They introduced their own culture in Pakistan. They brought females. They penetrated into the market, you know, and they went into all different tangent. I don't want to talk about that. They had the money from heroin, from selling drugs. They purchased properties that raised the property pricing like crazy overnight. Okay. And they brought guns with them. Okay. ये सारी चीजें हुई बिकॉज वी डिड नॉट हैव अ गुड कंट्रोल ओवर द रिफ्यूजीज एंटरिंग इनटू पाकिस्तान फ्रॉम नॉर्दर्न एरियाज. ठीक है, क्यों हुआ, कैसे हुआ, जियाउल हक साहब की पॉलिसीज और वो सारी चीजें, चंद चीजों पर शायद मैं उनको सपोर्ट करता हूँ, चंद चीजों पर नहीं करता हूँ. उनमें से एक ये भी है कि जो अफगान मुहाजिरीन को इतनी खुली छुट्टी दी गई, they entered into Pakistan and they penetrated into Pakistan, they brought so many things. Aaj jo hum Pakistan dekhte hain, main ye samajhta hu ki ye maroon e minnat hai un afghan mahajirin ka jo wahan se penetrate hue in Pakistan. What do you say? Ji, you're absolutely right. Actually hum logo ne bahut sari cheezon pe aankhein band kar li thi, jis pe bahut zarur thi ki hame check and balance rakhna chahiye tha. Bilkul rakhna chahiye tha.
और इसके अलावा एक तो ये अफगान का जो आपने एंट्री बताई, किस तरह से रेफ्यूजी सेंटर हुए वो सब, उसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं कि हमारा बॉर्डर वाज एक्चुअली नॉट दैट सेफ, पाक नॉट अफगान बॉर्डर सिक्योर, को बॉर्डर नेक्स्ट इट अनसिक्योर वाज था जब भी तो वेरी ये अनसिक्योर. सारा कुछ हुआ ना। मैंने अभी एक मूवी देखी रोहिंग्या पे, रोहिंग्या जो है वो बांग्लादेश के अंदर, रोहिंग्या से लोग आकर के बांग्लादेश में उन्होंने पनाह ली हुई है। 2.1 मिलियन रेफ्यूजीज, रोहिंग्यन रेफ्यूजीज इमेजिन, आर इन बांग्लादेश, ठीक है, राइट, आसाम से आए फ्ली करके, बट दे आर इन अ बाउंड्री, ठीक है, वो छोटी सी उनकी 2 किलोमीटर की बाउंड्री है। दे आर केप्ट विद इन दैट विद प्रॉपर चेक एंड बैलेंस, नो वन कैन स्केप, नॉट इवन ए किड। सो राइट, ये बिकॉज होता है। हमारे यहाँ पे तो, हमारे तो अगर आप इफ यू कम टू इस्लामाबाद यू सी दैट यू नो दे आर लाइक दे आर ऑल ओवर द प्लेस, सो वी रियली कांट डू मच. अब तो खैर कहते हैं ना पानी काफी सर से गुजर गया, ये पानी सर सब से गुजर चीजें गया, फिर बहुत, बहुत देर हो चुकी है। नाउ दे हैव अब तो वी देयर पासपोर्ट्स, सफरिंग. दे हैव पासपोर्ट्स, ठीक है, दे आर लेजिटिमेट, आई मीन लोगों ने पैसा बनाया, पासपोर्ट ऑफिस ने पैसा बनाया, बिल्कुल, उसके अंदर उन्होंने, और बिल्कुल उनके पास पैसा था, हीरोइन बेचते थे, पैसा कमाते थे, बिलियंस ऑफ रुपीज थे उनके पास, दे थ्रू इट लाइक एनीथिंग, दे बॉट द कार्स, दे बॉट द हर चीज की प्राइस अप हुई, प्रॉपर्टी की प्राइस अप हुई, पासपोर्ट पकड़ लिए उन्होंने। अब दे आर लाइक अस, आई मीन यू कैन नॉट डिफरेंशिएट बिटवीन एन अफगानी एंड अ पाकिस्तान, आप किसी ब्लैक, आप ब्लैक शिप को आइडेंटिफाई नहीं कर सकते नहीं कर बिकॉज सकते लाइक आप यू नो आप, नहीं आइडिया नहीं होता आप. बिल्कुल। अच्छा हाँ, एक तो चीज लाइक बीइंग फिल्म मेकर यू नो हमारे ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम सोशली कितनी अवेयरनेस फैलाते हैं, एंड देन कितनी, ऑफ कोर्स हाँ, जिम्मेदारी या है आपके ऊपर, बिल्कुल बिल्कुल बहुत बड़ी जिम्मेदारी। जिम्मेदारी है. और मुझे अभी तक लग रहा है कि समहाउ यू नो हम फिल्म इंडस्ट्री यू नो इट इज ग्रोइंग, यस, बट हाउ मच इज इट इवॉल्विंग आई रियली कैन नॉट से मच अबाउट इट बिकॉज स्टिल यू नो वी आर लाइक इट्स लाइक अ रन ऑफ द मिल मेकिंग रोम कॉम्स एंड ऑल, फेयर इनाफ, इट आई लव द जॉनरा, द रोमांटिक कॉमेडी जॉनरा, यू नो ना, इट्स इट्स ओके, वेरी प्लेजेंट बट एंड अगेन, सूदिंग, इट्स क्वाइट एंटरटेनिंग इज वेल, बट हाउ लॉन्ग विल वी जस्ट एंटरटेन एंड नॉट यूज दिस स्ट्रॉन्ग टूल ट्रू, कॉल्ड फिल्म, यू नो इट्स सच अ एग्जैक्टली, स्ट्रॉन्ग टूल, आई थिंक वी शुड यूज इट इन अ वेरी पॉजिटिव वे टू एजुकेट एंड टू एक्चुअली इंस्पायर पीपल. एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली, समवट इफ यू रिमेम्बर जो हमारे ड्रामास के साथ एक टाइम पर हो रहा था कि बहुत ही यकसानियत का शिकार हो गए थे, वो ही टिपिकल सब्जेक्ट यू नो आई मीन वही झगड़ा, वही वी ऑल वही नो कि सास किसका बहू का एग्जैक्टली झगड़ा, वही सास बहू का exactly, झगड़ा, वही सारी चीजें. तो यू नो पीपल लाइक अस दे गेट फेड अप कि यू ऑफ नो कोर्स, दे हैज टू बी मोर टू दैट, दे हैज टू बी मोर बिल्कुल देन दिस, नॉट जस्ट बिल्कुल, एक ही चीज के गिर जिंदगी हर चीज. हाँ तो ड्रामाज ने भी हमारे इन चीजों से आखिरकार निकले और निकल के निकले, बाहर आए. तो अब आई बहुत अच्छे रियली काम हो रहा है, बिल्कुल या आई रियली फील के यू नो फिल्म सिंस वी हैव अ लॉट ऑफ टैलेंट, वी टैलेंटेड फिल्म मेकर्स हियर इन पाकिस्तान, एंड नाउ इफ वी मेक फिल्म वी नो दैट वी मेकिंग फिल्म दैट आर गोइंग इंटरनेशनली, वी नॉट बिल्कुल मेकिंग फिल्म बिल्कुल जस्ट फॉर पाकिस्तान. बिल्कुल So we बिल्कुल, really need to keep that in mind when we go ahead with it. And you know, I mean, there are like so many genres we can actually bring in an experimental cinema. इसमें कोई But शक नहीं है शफक। एक I चीज जो बड़ी हर्ट की मुझे अभी can. जी स्पेशली पिछले दिनों, वो थी वो धुआं वाले जो एक्टर हैं उनका क्या जी नाम है, you're talking about the director, right? हाँ, द डायरेक्टर, और उसमें जी एक्ट भी किया उन्होंने, क्या आशिष, नाम, आशिर, हाँ, आशिर अजीम. आशिर बिल्कुल अजीम, यार उन्होंने इतनी जबरदस्त फिल्म बनाई वार, अगर आप उसको देखें मैं दोनों हाथ से सल्यूट करूंगा उस मूवी को, आई और थिंक यू आर एक्चुअली मिक्सिंग अप. मालिक उन्होंने बनाई, मालिक, सॉरी वाह मालिक, मालिक, हाँ, नहीं, वार नहीं, वार जी नहीं, मालिक, जी मालिक, मैं हूं पाकिस्तान का मालिक, और या क्या बिल्कुल मूवी मालिक, थी, आप यकीन कीजिए शफक, मैं बिल्कुल नो डाउट. उसको दूंगा यानी 1000 out of 100, सच अ ग्रेट सब्जेक्ट, सच अ ग्रेट कास्ट, डायरेक्शन उसकी, उसकी फिल्मिंग, उसके सीन, उसकी लोकेशंस, एवरीथिंग वाज सो परफेक्ट, और आई थिंक हमने क्या, ही हैड द हाँ, गट्स ही हैड द टू यू गट्स, नो एग्जैक्टली, टॉक अबाउट लेकिन दैट. लेकिन क्या हुआ कि दैट फिल्म वाज बैंड बाय द गवर्नमेंट गवर्नमेंट, ठीक है यार, ऐसा क्यों करते हैं आप लोग, मैं हुकूमती अरबाब अख्तियार से मुखातिब हूं इस वक्त, नहीं क्यों आप बिल्कुल सही कह आप रहे हैं हकीकत एक्चुअली दिखाने से क्यों डरते हैं, जो हकीकत उसके अंदर उस फिल्म में
एक मुझे एक जर्रा बराबर फिक्शन नजर नहीं आया शफा, ठीक है। जी बिल्कुल, इतनी फैक्ट थे। रियलिटी से नजदीक तरीन वो फिल्म थी, एंड उसके बावजूद हमारी हुकूमत ने उसको बैन किया और वो फिल्म वहां पर रिलीज नहीं हुई। उसकी वजह से दैट मैन ड्रोव उबर हेयर इन टोरंटो, या ठीक है। बहुत दुख होता है ऐसे टैलेंट को जाये होते हुए देखते हुए, इट्स सच अ शेम एक्चुअली। मैं आपको सच बताऊं, में ये वाकई बड़ी ज्यादती है, बिकॉज सोसाइटी हमारी जिस तरह की है, अगर हम आईना दिखाते हैं तो लोग परेशान क्यों हो जाते आईना हैं, दिखाते हैं तो हमारे पीछे यू नो, बंदूक तान हौसला के होना घूमते हैं चाहिए। जी। हाँ बिल्कुल, तुमने हमें आईना क्यों दिखाया, हमें क्यों नहीं पता दिखाया? क्या अच्छा, तुम्हें मैं लगा था। हम बड़े वी वर एक्चुअली वेरी सरप्राइज कि हमारी फिल्म, यू नो, इट गॉट अवे विद एवरीथिंग, बिकॉज हम भी, हमें लग रहा था कि शायद मे बी हम पे कहीं बैन ना आ जाए, लेकिन चूंकि हमने लेकिन उसके काफी कॉन्सिक्वेंसेस फेस किए थे। किए ना, या मैं आई वोंट टेक नेम्स, बट हुआ ये कि वी वर एक्चुअली ब्लेम्ड फॉर वन मेन रीजन कि हमने इंडिया के खिलाफ फिल्म बनाई। अच्छा अच्छा, माय माय स्टांस वाज दैट कि इंडिया के खिलाफ फिल्म नहीं थी, दिस वाज बेस्ड ऑन फैक्ट्स, और फैक्ट्स जैसे भी हो हम उनको, यू नो, मरोड़ तरोड़ के तो नहीं प्रेजेंट कर नहीं सकते। बिल्कुल, जो फैक्ट इफेक्ट है तो बिल्कुल। एंड बाय द वे, दिस वाज लाइक फ्रॉम अ लॉट ऑफ ब्लॉगर्स, अ लॉट ऑफ पीपल, यू नो, दे वर लाइक कि व्हाई डिड यू हैव टू, यू नो, मेक अ फिल्म अगेंस्ट इंडिया, एंड लाइक वी लाइक, आई मीन, और नहीं हाउ वो हाउ किटू कैन यू कुछ कहाँ समवन होते हैं से जब, दैट, नहीं वो लाइक इस किटू हमने को चुप कहाँ होते आतंकवादी हैं। का लेबल कितने अरसे लगा के रखा, एग्जैक्टली लगा ना मैं यही हम तो पे, कह रहा हूँ। हाँ, हर दफा लगा, हर फिल्म में, हर पर फिल्म कोई में लगा, मुसलमान, कोई उस वक्त तो पाकिस्तानी कहाँ होता था एम्प्लॉयर्स। तो जी, एग्जैक्टली, उस वक्त एवरीबडी वाज क्वाइट एंड वी जस्ट मेड वन फिल्म जो कि फैक्ट पे बेस्ड थी, एंड पीपल वर लाइक कि जी, मतलब वी वर लाइक स्टंट कि ये किस किस किस्म के सवाल आ रहे हैं, लाइक फ्रॉम वेरी एग्जैक्टली, सीनियर पीपल, यू नो, आई नो आई नो, वी एक्चुअली लर्न अ लॉट फ्रॉम इट। बिल्कुल ठीक है। थैंक यू सो मच। कुछ कमेंट शामिल करते हैं, बहुत देर से व्यूअर्स या कमेंट्स आए हुए हैं, आई एम सॉरी। बात इतनी इमोशनल हो रही थी यहाँ पर कि मैं शफक को इंटरप्ट नहीं करना चाह रहा था। और थैंक यू सो मच फॉर हैंगिंग इन देयर फ्रेंड्स। अच्छा जी, कहाँ से शुरू करेंगे जनाब? शाहजेब भाई ने कहा कि हाँ जी, हमने एक कॉमेंट ले लिया था, ये वाला कॉमेंट भी ले लिया था, थैंक यू सो मच। और फिर खुश हो रहे हैं, ठीक है जी। अली अहमद चौधरी भाई हमारे आ गए हैं हारूनाबाद से, बाइकर हैं, और बाइक पर माशाल्लाह पाकिस्तान में बाइक की सेफ्टी की अवेयरनेस फैला रहे हैं, माशाल्लाह। लव फ्रॉम हारूनाबाद करें, थैंक यू सो मच सर। 3 दिल फेंके आपने, चलें, एक तो मैंने ले लिया, एक हमने शफक को दे दिया, तीसरा किसको दिया भाई आपने, ये जरा बताएं मुझे, ये तीसरा दिल किसके लिए है? हम 2 आदमी हैं यहाँ पे तो। शाहजेब इकबाल भाई, रिपीट मूवी नेम प्लीज सर। विसल, विसल, आप विसल को ढूंढिए। बिल्कुल और अच्छा, इज इट अवेलेबल लाइक पब्लिकली YouTube पर है? नो, नॉट रियली, सिंस नॉट रियली, नहीं, अभी YouTube पे अपलोड नहीं की थी। रीजन बीइंग, इट वाज अ प्रोजेक्ट दैट वी डिड फॉर ANS, एंड क्योंकि उनकी उनके पास कोऑर्डिनेशन के राइट्स साथ हैं ये उसके, फिल्म ठीक आई है थी। ठीक है एग्जैक्टली, सो वी डोंट हैव द राइट फॉर दिस, ठीक है ठीक है ठीक है। बट तो मे इसको बी लाइक, यू नो, अगर हम देखना चाहें तो कैसे देख सकता हूँ मैं उस मूवी को, बीइंग इन कनाडा? अच्छा, इस पे बात की जा सकती है मे बी लाइक, अभी वैसे करंटली क्योंकि ये इतिहाद या एमिरेट्स पे तो चल रही थी लास्ट दैट वी केम ओ टू नो अबाउट अच्छा, इट, बट एयरलाइन में, या ठीक है, तो उसके लिए मुझे एयरलाइंस दुबई पे चल फ्लाई रही करना पड़ेगा थी। ना, हाँ, मगर ये कि मैं हम लोग इस पे बात कर रहे हैं, लेट्स सी, ठीक हो है सकता है ठीक इसको है ठीक जल्दी यूट्यूब पे डाल दिया जाए। है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह, ठीक है जनाब। इंशाल्लाह, शाहजेब भाई आपको पता चल गया, विसल इस मूवी का नाम है, और उसके लिए आपको टोरंटो आना पड़ेगा, आप आ जाए मेरे पास एमिरेट्स पे बैठ के, तो आप देख सकते हैं इस मूवी को, 100% चांस। हाँ जी बिल्कुल, अच्छा, वो मेरे मेरे फिल्म में आने का, थैंक यू सो मच यार, बहुत शुक्रिया, लव यू। सदाकत मुबीन कह रही है कि 110%, अरे ओ माई गुडनेस, आप लोग 100% चांस कह रहा है, एक अब तो हंड्रेड एंड लेना टेन पड़ेगा, परसेंट अब तो लेना, अब तो मुझे आपको लेना पड़ेगा। आपकी बहुत फैन फॉलोइंग, अब तो लेना पड़ेगा। और लेना पड़ेगा, एग्जैक्टली एग्जैक्टली। नहीं, थैंक यू सो मच फॉर सपोर्टिंग, बहुत बहुत शुक्रिया। फरजान कुरैशी भाई कह रहे हैं कि सर दिस टॉपिक शुड डिस्कस इन आवर नेटिव लैंग्वेज उर्दू, ओनली दैट वुड बी वेरी बेनिफिशियल फॉर अस, माई ओपिनियन। सर उर्दू भी हमारी जबान है, और जैसे सर सैयद ने कहा कि अंग्रेजी के बगैर बगैर हम कुछ नहीं है, ठीक है ना, वो एक कूजे के अंदर जो है वो हम बंद हो जाएंगे, तो इसलिए कोशिश हमारी ये होनी चाहिए कि हम जहन को खुला रखें, और तमाम जबानें हमारी अपनी हैं, चाहे वो नेशनल लैंग्वेजेस हों, हमारी रीजनल लैंग्वेजेस हों, चाहे वो इंटरनेशनल लैंग्वेजेस हों, तो
कोशिश ये करनी चाहिए कि हमें अपना जहन खुला रखना चाहिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, कहाँ गया भाई कमेंट? ये रहा, नूरुल्लाह खुनजादा भाई आ गए, कह रहे हैं सलाम सवाल। वालेकुम अस्सलाम सर, बहुत बहुत शुक्रिया। हसन रजा भाई ने कहा कि जी सर यू आर लुकिंग सुपर्ब, वेरी ब्यूटीफुल इन वाइट होम। माई गुडनेस यार, लाइन मारने के लिए मैं ही रह गया हूँ। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच नूरुल्लाह This is your खुनजादा celebrity moment. मेरे साथ सेलिब्रिटी बैठी हुई है, फिल्म नहीं नहीं डायरेक्टर हैं, फिल्म राइटर हैं, एक फिल्म प्रोड्यूस कर चुकी हैं। आप प्लीज बाज आ जाएं, इधर बात करें। सॉरी ये कमेंट रह गया। नूर लखन ज्यादा भाई कह रहे हैं कि हाउ इज यू सर, सॉरी सीइंग यू आफ्टर लॉन्ग टाइम। हाँ जी बिल्कुल, मैं आपको मिस कर रहा था। आपको उम्र बहुत बहुत मुबारक हो माशाल्लाह से नूर लखन ज्यादा भाई। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग इन मक्का, थैंक यू। अम्माद अजहर भाई आ गए, अस्सलाम वालेकुम अम्माद भाई, क्या हाल है आपके? थैंक यू ब्लेसिंग्स शफक, माशाल्लाह माशाल्लाह। इन्होंने भी जनाब एक अच्छा जी ब्लेसिंग्स, जी उन्होंने कनाडा का पत्ता भेजा मेरे लिए, बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। और आपके लिए उन्होंने सब्ज दिल, ये सब्ज दिल क्यों दिया भाई आपने मुझे अम्माद भाई, ये तो बताया ना, ये प्योर प्योर पाकिस्तानी हार्ट है ना इसलिए पाकिस्तानी हार्ट है। अल्लाह अकबर, क्या जी बात है, ये प्योर पाकिस्तानी हार्ट है अम्माद भाई, थैंक यू सो मच। एंड मैं ये जरूर कहूंगा कि आपकी काविशें बहुत जबरदस्त हैं, और माशाल्लाह आप दोनों हस्बैंड वाइफ मिलकर के जो काम कर रहे हैं, यू आर अ पावरफुल डुओ, और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और बहुत सारी कामयाबियां इसी तरह देता रहे, नसीब करे आपको। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हसन रजा भाई हमारे साथ हैं, कह रहे हैं कि जी सर आपके शो का फैन हो गया हूँ मैं, और आपका भी, आप गेस्ट बहुत इनवाइट करते हैं। हाँ जी बिल्कुल, गेस्ट ही तो, गेस्ट के साथ ही तो शो होता है भाई। अगर गेस्ट इनवाइट नहीं करूंगा तो फिर किसके साथ शो करूंगा मैं, अकेला बैठ करके तो बोलने सर। जी बिल्कुल, थैंक यू सो मच फॉर योर कमेंट। सदाकत मुबीन इस्लामाबाद से फरमा रही हैं कि जी सॉरी टू से वी आर ओनली कॉपिंग इंडियन कल्चर ड्रेसेस, मेकअप, डांसेस, सॉन्ग्स एंड आवर रीसेंट फिल्म्स, प्लीज गो बियॉन्ड दैट, माय रिक्वेस्ट टू फिल्म टोटली मेकर। हाँ जी बिल्कुल, प्रमोट आवर कल्चर एंड स्टॉप मेकिंग मसाला मूवीज। यार आई वुड मसाला एक्चुअली लाइक मूवीज टू ही ऐड तो समथिंग बिलियंस ऑफ डॉलर्स का बिजनेस करती हैं। आई वुड लव टू ऐड समथिंग हियर हाँ एक्चुअली द प्रॉब्लम जो हम चैलेंजेस की बात कर रहे थे ना वो यहीं पे आ जाते हैं. हाँ मसला एक तो ये है कि सिंस नॉट ऑल प्रोडक्शन हाउसेस प्रोड्यूस देयर ओन फिल्म्स, वी गो फॉर डिफरेंट फाइनेंसेस, यू नो द बिल्कुल डिफरेंट बिल्कुल फाइनेंसेस सपोर्ट द फिल्म, बिल्कुल फाइनेंस द फिल्म. तो अब नेचुरली जब फाइनेंस कोई कर रहा है तो फिर बहुत सारी चीजें उसकी माननी पड़ जाती हैं. कुछ एथिकली चीजें हम लोग मान लेते हैं लेकिन कुछ चीजों पे फिर यू नो वी हैव टू से नो, वी हैव टू फाइंड अ वे आउट कि किस तरह से चीजों को बैलेंस किया जाए. लेकिन आई टोटली एग्री दैट फिल्म में आइटम सॉन्ग की खामखा गुंजाइश बनाने की जरूरत नहीं है. इट्स नॉट पार्ट ऑफ अ कल्चर एट ऑल. इट्स जस्ट दैट कि अभी फिलहाल हम कई दफा मजबूरी हो जाती है दैट यू नो वी नीड टू डू दैट जस्ट बिकॉज कि ठीक है जी फिल्म को चलाना भी है. यू नो वो एक मार्केटिंग एक चीज बन जाती है कि सॉन्ग्स के ऊपर हम उसकी मार्केटिंग कर रहे होते हैं. लेकिन आई एब्सोल्युटली एग्री टू इट दैट वी हैव सो मेनी जॉनर्स. इसीलिए मैं कह रही थी कि हमें एक्सपेरिमेंटल सिनेमा की तरफ भी जाना चाहिए जाना ताकि चाहिए। कुछ पॉजिटिव कुछ डिफरेंट डिफरेंट देखने को मिले हमें. बिल्कुल हम वाई डोंट बी इफ अगर हम बेस्ट की बात करें, हॉलीवुड की बात करें, यू नो वी लव वॉचिंग हॉलीवुड फिल्म, दे डोंट हैव एनी ऑफ दोज आइटम सॉन्ग एंड दे नहीं, डू प्रीटी वेल हाँ ऑफ विदाउट देम. कोर्स या दे डू, ऑफ कोर्स सो दे आई डू, मीन बिल्कुल वी कैन बिल्कुल, एक्चुअली ट्राई डूइंग दैट. वी शुड बिल्कुल आई एब्सोल्युटली वी शुड। थैंक यू सो वी मच शुड सदाकत फॉर दैट कमेंट, बहुत शुक्रिया। मैं इतनी देर से ये सोच रहा था शफक के आपकी आवाज किसमें मिलती है, अब मेरे क्लिक किया मुझे, मैंने जब आपको और लंबा सुना थोड़ी देर। हमारे पाकिस्तान की हाँ एक बहुत ही मशहूर अदाकारा और थोड़ी सी कंट्रोवर्शियल भी रही पिछले दिनों, वीना मलिक, किसी ने आपको कहा क्या वीना मलिक ओके से आपकी आवाज मिलती है? हंसी आप, नहीं कहा किसी ने? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह कभी नहीं कहा अल्हम्दुलिल्लाह नहीं बिल्कुल नहीं कहा. आई रियली लव हर एज एन एक्ट्रेस बट आई थिंक आई वुड लव टू बी मी लाइक शी नहीं वुड लव टू बी हर ओन सेल्फ. मैं नहीं, सो किसी इट्स और लाइक सेंस में दैट नहीं। यू नो मैं ये एवरीबॉडी सोच वुड रहा लव था टू बी कि देयर ओन. यार जैसे मैंने आपको पहली दफा सुना शफक, मैं ये सोच रहा था कि आपकी आवाज किसमें मिलती है, जी किसमें मिलती है, किसमें मिलती है, और वो एकदम से मुझे क्लिक हुआ कि और अमाद भाई थैंक यू आप भी जरा
आंखें बंद करके वीना मलिक को सुनिएगा, और आंखें बंद करके ही आप शफक को सुनिए। आप तो सुनने नहीं देंगे उनको, मुझे पता है, ये आप बेहोश हो गए होंगे बेहोश हो अंशु, देखते हैं अभी बट बेहोश थैंक हुए यू कि सो नहीं, मच. कमेंट आएगा तो पता आई डोंट नो, चलेगा आई स्टिल टेक इट एज अ कॉम्प्लीमेंट. थैंक यू, थैंक यू सो मच. ये आपका बड़ा फन है कि आपने इस शी इज अ तरह से लवली कॉम्प्लीमेंट पर्सन, किया। शी इज अ लवली शी इज अ पर्सन, लवली पर्सन, यस, थैंक यू एब्सोल्युटली. थैंक यू। समी खान अचकजई भाई, हमारे चमन के बड़े प्यारे दोस्त और बहुत ही मेहरबान दोस्त हमारे, कह रहे हैं सलाम अलैकुम माय डियर सर, हाउ आर यू एंड योर फैमिली। अल्हम्दुलिल्लाह सर, आई एम गुड, आई एम वेल। और सलाम अलैकुम माय डियर सिस्टर, हाउ आर यू एंड योर फैमिली। थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू बताइए सो जनाब। मच. थैंक यू। वालेकुम अस्सलाम. अल्हम्दुलिल्लाह. हसन रजा भाई कह रहे हैं कि जी मैम आप भी बहुत प्यारी लग रही हैं। थैंक यू सो मच जनाब, इन्होंने भी दो दिल फेंके, बहुत शुक्रिया आपका। अफरोज रिजवी हमारी माशाल्लाह से राइटर हैं और पोइट हैं, और जनाब कह रहे हैं माशाल्लाह. सलाम अलैकुम एजाज साहब। वालेकुम अस्सलाम अफरोज साहब, बहुत शुक्रिया। समी खान अचकजई भाई ने कहा कि जी लवली शो माई डियर सर, बहुत कुछ सीखना पड़ता है आपके शो से। हाँ जी बिल्कुल, सीखना तो पड़ेगा आपको, आप शो कहेंगे तो सीखना तो पड़ेगा, है ना। हसन रजा भाई कह रहे हैं कि जी आई मीन बहुत अच्छे इनवाइट करते हैं। अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक है, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छे इनवाइट करते हैं। इन्होंने कहा था ना कि आप शो इनवाइट गेस्ट इनवाइट करते हैं शो पर, जी तो जी इन्होंने कहा कि अच्छे लिखना भूल गए थे, उन्होंने कहा था बहुत गेस्ट राइट. इन्वाइट करते हैं शो पर, तो अब इन्होंने क्लैरिफाई कर दिया। हसन भाई बहुत शुक्रिया। साजिद इकबाल भाई हमारे साथ हैं जनाब, और कह रहे हैं कि थैंक यू सर, और इन्होंने भी दिल फेंका एंड दुआएं फ्रॉम रियाद। क्या बात है जनाब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये लोग आप मक्का से, रियाद से, आप ऐसी सरजमीन पर बैठे हुए हैं कि जो ब्लेस्ड है, जिसको अल्लाह ताला बिल्कुल ने सेलेक्ट किया कि वहां पर अपना घर बनाए, और वहां पर इतने सारे पैगंबर वहां पर अल्लाह ताला ने भेजे, और माशाल्लाह से बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने वहां से हमें ज्वाइन किया हुआ है। दुआओं और की वहां से दरख्वास्त दुआएं करूंगा, भेजें. बिल्कुल और वहां से दुआएं देते हैं, मैं दुआओं की दरख्वास्त करूंगा अपने लिए भी, और हमारी मौजूद मेहमान शफ़क़ अहमद साहबा के लिए, और इनकी पूरी फैमिली के लिए, इनके हस्बैंड के लिए। शाजी टेलर्स हमारे साथ हैं जनाब, कह रहे हैं सलाम, आई एम शाजी जी। शाजी भाई बिल्कुल, ये तो आपके नाम से हमें पता चल गया कि आप शाजी हैं, और शाजी हैं या शाजी हैं, जरा सा ये बताइए, उर्दू में लिख दें कमेंट तो पता चल जाएगा मुझे, क्योंकि शेजी और शाजी की स्पेलिंग सेम होती है। तो अब पता नहीं आपको प्यार से क्या पुकारते हैं, जरा बताइएगा ताकि हम भी अपना प्यार जाहिर कर सकें आपके साथ। समी खान अचकजई भाई कह रहे हैं कि जो भी मेहमान बोला बुला लेते हो आप, सबके सब अच्छे ही, चाहे वो मर्द हो या लेडी, वाकई सीखने का बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है हमारे लिए। बहुत शुक्रिया समी भाई। ये देखिए समी भाई हमारे बहुत ही रेगुलर व्यूअर हैं, और बड़ी तेजी से लिखते हैं ये, यानी आप यकीन कीजिए बहुत तेजी से कमेंट्स लिखते हैं। मैं हैरान हो जाता हूँ यार, इतनी वाह कीबोर्ड कैसे, ये मोबाइल का कीबोर्ड इस्तेमाल करते हैं, बहुत तेज लिखते हैं माशाल्लाह। और ये एक स्कूल चला रहे हैं चमन में, जहाँ पे 350 बच्चे हैं और कोई 150 बच्चियां हैं, तो फ्री ऑफ कॉस्ट उनको वाह तालीम देते हैं अपनी पॉकेट से, तो ये एक बड़ी बात जबरदस्त, है, बहुत कम्युनिटी बढ़िया. खिदमत है। शहजी भाई ने कहा कि जी हाउ आर यू सर, आई लव टू वॉच योर शो सर। थैंक यू सो मच, अलहमदुल्ला मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, और शफ़क़ अहमद भी आपको हट्टी कट्टी नजर आ रही है माशाल्लाह। अच्छा जी, तो टॉपिक है पावर एंड चैलेंजेस ऑफ फिल्म मेकिंग। तो कुछ तो हमने इसमें टच किया जी बिल्कुल. के कुछ पाकिस्तान में फार्मूला मूवीज के अलावा, जो रोम कॉम जिसको हम कहते हैं आम जबान में, उसके अलावा भी काम काम हुआ है, हो भी रहा है, लेकिन होना चाहिए, है ना, बिल्कुल ऐसे ही. क्या अच्छा, कहेंगे आप? उसके लिए मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगी. बेसिकली हमारे यहाँ जो प्रॉब्लम आती है वो आती है फाइनेंसिस से, बिकॉज फिल्म एज यू नो कि ये इस पे काफी पैसे लगते हैं ना. तो ये बिल्कुल कोई बिल्कुल, ऐसा तो है नहीं कि हम गुड्डे गुड़िया हजारों का की खेल बात तो कर है नहीं रहे ये, हैं. बिल्कुल एग्जैक्टली. तो ये कहीं इवन लाइक एक अगर छोटी सी सिंपल सी फिल्म भी हमने बनानी है तो वो 3 करोड़, 3 से 4 करोड़ के अंदर ही बनेगी, आराम से, बिल्कुल बिल्कुल, डिपेंडिंग अपॉन द फैक्ट कि उसको कितना हमने एक्सपैंड करना है. ऑफकोर्स कितना अच्छे कैमरे फैलाना पे है, शूट करना बिल्कुल है, कि बिल्कुल। एग्जैक्टली लोकेशन वगैरह हर चीज. तो इट्स ऑलवेज अ वेरी हाई एंड थिंग. अब उसके लिए वी रियली नीड टू हैव फाइनेंसेस एंड स्मूथ फाइनेंसेस. अब बड़ी इंटरेस्टिंगली आपको मैं बात बताऊं कि कुछ बड़ी मछलियां तो हैं प्रोडक्शन हाउसेस में हु कैन
you know, solely finance can their own throw projects. money like anything, They बिल्कुल. can do it, yes. But जिस तरह से फिल्म मेकर्स आ रहे हैं, हमारे यंग फिल्म मेकर्स आ रहे हैं, अब मैं आपको बताऊं कि मैं अब सिंस आर्ट डायरेक्शन पढ़ाती भी रही हूँ इन डिफरेंट यूनिवर्सिटीज एज अ अच्छा माशाल्लाह, विजिटिंग लेक्चरर. अरे या वाह. सो बेसिकली द किड्स, द यंग लॉट, द यंग फिल्म मेकर्स आर सो एक्साइटेड, यू नो, कि उन्होंने पता नहीं जैसे कितने होता ना कि आपने तीर मार लेना है और यू नो बड़ा कुछ कर लेना है. एंड दे आई लव द स्पिरिट दैट दे हैव. बट वंस मगर आई नो, वंस दे'ल जंप इन, दे'ल नो द चैलेंजेस, दे'ल हैव टू फेस इट. नॉट एवरी वन हैज द फाइनेंसिस टू टू डू दैट. अब उसके लिए हम लोग कोशिश भी करते रहे बहुत, मैं और अमार. वी रियली वॉन्ट कि जो गवर्नमेंट ने हमारी फिल्म इंडस्ट्री को एक इंडस्ट्री के तौर पे तस्लीम कर लिया है, जो कि बहुत अच्छी बात है. यू नो, मैं बड़ी हैरान थी इस बात पे कि व्हेन आई केम टू नो कि फिल्म इंडस्ट्री को अब अभी कुछ अर्सा अब पहले एज हाँ अ फिल्म इंडस्ट्री रिकग्नाइज किया गया है बड़ी बात है, कि जी हाँ, ये भी कोई इंडस्ट्री है ये भी कोई इंडस्ट्री. एनीवेज. तो हाँ, मतलब इधर से भी कुछ पैसे आ सकते हैं, कुछ चीजें कुछ हो सकता है यहाँ पे भी. एनीवेज, अब सिर्फ कहने से तो बात नहीं बनती. उसके लिए व्हाट एग्जैक्टली इज द गवर्नमेंट डूइंग, यू नो, राइट, आई मीन बिल्कुल. क्रिएटिव लोगों के लिए ये कोई 50-55 और पता नहीं कितने लोगों का खानदान इससे बिल्कुल, जुड़ा है. जब एक प्रोजेक्ट होता है तो कितने खानदानों का रिस्क लगा होता है. ऑफ कोर्स. तो आई थिंक ये इसको बहुत सीरियसली देखना जरूरी है. और जो फिल्म प्रोड्यूसर्स एसोसिएशन वाले हजरात हैं, जो लोग हैं, आई वुड रियली रियली विश एंड होप कि वो एटलीस्ट गवर्नमेंट के साथ या किस को बातचीत होनी चाहिए कि जी कोई फिल्म बैंक क्रिएट किया जाए जहां से कोई स्मूथ फाइनेंसेस लोगों को प्रोवाइड हो सके. बिकॉज ठीक है, इस वक्त जो मुल्क का हाल है वो ये है कि आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे जो कहेंगे कि जी ओ, वी आर रेडी टू फाइनेंस द फिल्म, राइट, वी लव द प्रोजेक्ट. एंड देन व्हाट विल हैपन, यू विल रियलाइज दैट द प्रोजेक्ट हैज बिन हाईजैक्ड, इट हैज बिन स्टोलन, समबडी एल्स इज डूइंग इट, इवन दो ये कॉपीराइट, बड़ा होता या है, ये हम रजिस्टर, हाईजैक प्रोजेक्ट बिल्कुल बहुत ज्यादा होते हैं. हो जाते हैं. अच्छा, हम रजिस्टर करवाते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन आप ये देखें कि आपका कंटेंट किसी और नाम से चल जाए फिर क्या करेंगे. यू नो, यू रियली विन कर कांट डू सकते, एनीथिंग. हाँ विन कर सकते, तो बिल्कुल. बिल्कुल उसके लिए बहुत जरूरी है कि एक तो कुछ स्ट्रिक्ट सही लॉज बनाए इदारा हुए. हो. हाँ हाँ, लेकिन कुछ सही इदारा हो जहां से फाइनेंस, आपको भी पता हो कि हाँ ठीक है, यहाँ से आप, ये जेन्युइन इदारा है, यहाँ से आपको फाइनेंसेस मिलेंगे. बिकॉज हमने ये बहुत सारी यू नो लोगों, कुछ आपस में नेचुरली फिल्म मेकर्स भी बैठ के हम लोग डिस्कस वगैरह करते हैं एक दूसरे के इश्यूज वगैरह. तो बहुत दफा ऐसा हुआ है कि बहुत से स्कैमर्स इस चीज में शामिल हो जाते हैं, जो कि या तो मिडलमैन होते हैं, यू नो, हुए लाइक कि जी वी विल बी द प्रोडक्शन हेड एंड यू नो वी हैव फ्यू फाइनेंसेस ऑन बोर्ड एंड लेटर प्रोक्योरमेंट, यू नो हाउ इट इज. तो ठीक वो जो है ना, चीजों को पता चलता है जी लपेट लपाट के, आइदर टू दे वॉन्ट, या फिर अगर कोई अलग अलग करके कोई फाइनेंसर मिलता है तो उसकी सूरत हाल ये होती है कि वो पता चलता है कि जी एग्रीमेंट भी हो गया, राइट, और जब एडवांस की बारी आती है या चीजों को एस्केलेट करने की बारी आती है तो पता चलता है कि द गाय इज एक्चुअली अ घोस्ट, यू नो, ही हाँ चेजिंग अ घोस्ट, हाँ ही डजंट हैव द नंबर, ही इज नॉट अवेलेबल ऑन दैट नंबर, नहीं द एड्रेस मिलता, इज नॉट देयर, आई मीन पता नहीं कहाँ, किस किस तरह से वो आया सर, किस तरह से चला गया. माय गॉडनेस, तो माय गॉड. मैनी अ टाइम, आई मीन अब जो करंटली सिचुएशन है मुल्क की, आई नो कि हम बहुत सारे चैलेंजेस ऑलरेडी फेस कर रहे हैं, लेकिन एट द सेम टाइम लोगों की से और लोगों के, वो कहते हैं ना, पहले एक जमाने में जबान से सारी बातें होती थी, तय हो जबान से जाती होता थी, था, बिल्कुल डील डन हो जाती थी और लोग बिल्कुल, बड़े आराम से उस चीज पे यकीन रखते थे, ऑनर करते थे अब उसको, बिल्कुल. ऑनर करते थे. अब ऐसा नहीं है. अब यू यू लाइक दे पीपल हैव लाइक 1000 डिफरेंट फेसेस, यू वुड नॉट नो विच इज द राइट फेस. सो आई मीन इट्स सच अ बिग इशू. तो ये मेरा तो ख्याल है, बिल्कुल में बजाय इसके कि एक फिल्म मेकर को इतना खजल ख्वार किया जाए, या एक राइटर कुछ लिखता है तो वो यू नो बहुत सारी दफा में उसके अंदर ही रह जाती हैं वो चीजें, जस्ट बिकॉज के फाइनेंसेस उस हिसाब से अरेंज नहीं हो पा रहे, नहीं हो पाते, बिल्कुल बिल्कुल, वो उसको सारी चीजें नहीं रीडिजाइन कर करना पाते, पड़ जाता है, उसको अपना बिल्कुल प्रोजेक्ट रीडिजाइन करना पड़ता है रीडिजाइन अकॉर्डिंग टू करना द पड़ता है फाइनेंसेस. अकॉर्डिंग टू द यस, फाइनेंसेस, बिल्कुल. वो सीन कट करने बिल्कुल पड़ जाते हैं, या कोई सेट स्टोरी चेंज को करना चेंज पड़ करना जाता पड़ है, जाता है, स्टोरी को चेंज करना इवन पड़ता है, बिल्कुल. हाँ बिल्कुल. बिल्कुल, अब ऑडियंस को ये बातों का नहीं आइडिया होता, ऑडियंस हाँ देखती है 2.5 घंटे में पास फेल, यू नो दैट्स व्हाट दे डू. बिल्कुल जी, तो लेकिन मेरा ख्याल से हमें एक तो चीजों को जरा बहुत बेहतर तरीके से लेके चलने की जरूरत है, इफ यू वांट के जो यंग फिल्म मेकर्स आ रहे हैं
उनके लिए अगर हम बेटर फ्यूचर प्रोवाइड करना चाहते हैं. बिल्कुल बिल्कुल, थैंक यू सो मच फॉर दैट. कुछ कमेंट ले लेते हैं प्रोग्राम में जनाब. कहाँ तक बात हमने की थी जनाब? जी शाजी टेलर भाई की हमने बात कर ली थी जनाब, थैंक यू सो मच. अब हमने बात करनी है, अहमद भाई कह रहे हैं कि जी आवाज बर्दाश्त की जा सकती है, तबीयत ठीक है. नहीं, सोच रहे होंगे कि यार इन्होंने तो मुझे बिल्कुल उस पे रख दिया, नोक पे रख दिया, अब मैं जवाब क्या दूं. लेकिन ये देखें, ये भी इनका बड़ा पन है कि आवाज तो बर्दाश्त की कम से कम उनकी. मेरे ख्याल बर्दाश्त बहुत जरूरी है. चलें माधव, बहुत बहुत शुक्रिया. दैट वाज जस्ट ऑन माय लाइटर साइड, थैंक यू सो मच. बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. हम शोज करते हैं, आपने देखा होगा शफक के, हम कोशिश ये करते हैं कि जितना लाइटर मोड में हम इस शो को लेकर के चलें उतना ज्यादा हमारी बात जो है वो कम्युनिकेट होती है. तो कोशिश यही हमारी होती है. माधव भाई बहुत बहुत शुक्रिया, आई होप यू डिडंट माइंड, थैंक यू सो मच फॉर योर कॉमेंट. समी खान कह रहे हैं कि जी एक ना एक दिन आपको भी सिखा दूंगा कीबोर्ड. हाँ हाँ, ये तेज टाइप करने वाला कीबोर्ड मुझे भी सिखाइएगा यार, कौन सा कीबोर्ड है. शेजी भाई कह रहे हैं कि जी माय रियल नेम इज शहाब, शेजी इज माय ब्रांड नेम. अरे बाबा क्या बात है, प्यार से आपको शेजी बुलाते होंगे ना. आई एम सूट टेलर मेकर, क्या बात है जनाब. तो मर्दाना सूट सीते हैं कि खवातीन के सूट सीते हैं? अच्छा टेलर पे याद आया मुझे शफक, हु आर यू वियरिंग टूडे? I'm wearing my own thing. I normally don't. I love to wear whatever you know I like. चाहे वो ठेले से हो, चाहे वो कहीं से भी हो. You know, it used. ये आपने खुद डिजाइन किया? जी, ये basically it was actually a gift from my cousin. लेकिन ये है कि हाँ, लेकिन ये है कि मैं मेरा जो basic idea होता है ना, वो ये होता है कि मैं अगर कोई भी चीज कहीं से भी लूँ ना, मैं उसको अपने जैसा कर लेती हूँ. तो मेरे साथ ये problem है कि I want कि ठीक है, जो भी चीज है जहां से भी आई है, irrespective of, it should look good. ठीक है, it should look how I want it to be. क्या बात, बिल्कुल ठीक है जनाब. और शाजी कह रहे हैं कि जी लेडीज और, अरे बाबू क्या बात है जनाब, बड़ी तेजी से जवाब दे रहे हैं आप तो, क्या बात है. काटने के तो आप माहिर होंगे यकीनन, कटिंग यार, ड्रेस कटिंग. कह रहे हैं कि शाजी टेलर कह रहे हैं कि जी एंड आई रिस्पेक्ट यू सो मच एंड लव टू मेक योर सूट सर सून. अरे वाह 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 वाह, ये तो भाई ये तो कमाल हो गया. सर किधर हैं आप मुझे बताएं, मैं आपको नाप भेजता हूँ अपना, आप मुझे इनबॉक्स कीजिए, मैं आपको यहाँ से मेजरमेंट लेके भेजता हूँ. एक सूट तो आ गया जनाब शफक आज के शो से जनाब, ये तो बड़ा अच्छा ये देख ले, ये ऑनलाइन शॉपिंग वाला हाल ना. यार पाकिस्तान के अंदर बड़ा ये, मैंने बहुत सारी कंप्लेंट मुझे सुनने में आई है कि जो ऑनलाइन ऑर्डर किया वो या तो डैमेज पहुंचा या यूज आइटम पहुंचे या वो स्पेसिफिकेशंस ही नहीं थी जो देख करके ऑर्डर किया गया. ऐसा क्यों करते हैं वहां के वेंडर्स? यहाँ तो ऐसा नहीं होता. आई थिंक कुछ नोन वेंडर्स हैं जो जिनका यू नो हु रियली टेक केयर ऑफ इट, लेकिन कुछ हैं जो बीच में, आपको पता फिर हर जगह बहुत से और लोग भी आ जाते हैं जो फिर कुछ का कुछ हो जाता है. और फिर यहाँ पे किस तरह लोगों को पता चले, जनरल पब्लिक तो उनको तो पता नहीं चलता ना कि ये लेजिटिमेट वेंडर है या ये जाली वेंडर है, मसला ये. या आई नो, आई थिंक यू नीड टू टेक अ रिस्क द फर्स्ट टाइम, फिर ही पता चलता है, ये तो है. अब वो एक दफा में ऑर्डर किया, पता चला आपने 30-40 हज़ार रुपए फेल दिए. इसका मैं कह रहा था कि आपने एक दफा ऑर्डर किया 30-40 हज़ार रुपए, सस्ती चीजें मंगवा लें, सस्ती चीजें मंगवाएं, ठीक है. या मतलब आप थोड़ा इस रेंज में मंगवाएं कि अगर दिल बर्दाश्त, दिल पे कुछ नहीं होगा ना, एटलीस्ट यू स्टिल सर्वाइव. आई डू दैट, आई मीन अगर मुझे कुछ मंगवाना हो तो मैं देखती हूँ मेरे अगर, हाँ अगर हार्ट अटैक नहीं होगा. जी अल्लाह माफ करे, a lot of people are then you know they're like oh my god. Exactly. वो वाली कैफियत से बचने के लिए बहुत जरूरी. ठीक है जनाब, बहुत शुक्रिया. और शाजी फिर कह रहे हैं आज तो शाजी भाई इज ऑन फायर, कह रहे हैं कि आई एम इन कराची बदर कमर्शियल डिफेंस. अरे वाह वाह क्या बात है यार, फिर तो आप ढंग का सूट सीते होंगे यकीनन, अगर आप बदर कमर्शियल में बैठे हुए हैं शाजी भाई तो फिर तो यकीनन अच्छा सीते होंगे.
It's a gift from Shazi side. Oh my goodness. Oh my goodness. I can't believe this. Oh my goodness. Nahin, yaar, thank you so much. Khush rahiye, Allah Taala aapko aur zyada de. Aap din duni raat chogni tarakki kare. Aapne keh diya, maine le liya. Bahut bahut shukriya aapka, yaar. Thank you so much. Main Karachi aaunga to inshallah zarur aapse mulaqat karunga aur aapka kaam bhi dekhunga inshallah zarur. Balki ek live karenge aapki dukaan se. Aur Shazi bhai karenge ji, send me your measurements on sir. Nahin, nahin. Thank you so much. Bahut shukriya. Salamat rahiye aap. Bahut shukriya. अच्छा जी, हमने चैलेंजेस की तो बात की शफक के. चैलेंजेस तो बहुत हैं. फाइनेंसिंग का चैलेंज है, लोकेशंस का समटाइम चैलेंज है. अच्छा, लोकेशन पे थोड़ी सी मुझे एक चीज मैं आपसे बात करना चाह रहा था. मैं बड़ा जाहिल हूँ इस मामले में, फिल्मों के मामले में और इन चीजों के मामले में. लेकिन और भी बहुत सारे मामले आते हैं जिनके बारे में जाहिल हूँ मैं, लेकिन खासतौर से फिल्म की. क्या लोकेशन पाकिस्तान में लोकेशंस खत्म हो गई हैं, कि जो ये ट्रेंड चल गया है कि फॉरेन में जाकर के फिल्म को शूट किया जाता है, क्या करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? थाईलैंड चले गए, बैंकॉक में शूट हो रहा है, स्विट्जरलैंड में शूट हो रहा है, दुबई में शूट हो रहा है, यूरोप में लंदन में शूट हो रहा है, ये और वो, जो फिर फाइनेंसर जो है, जो है उसके खर्चे के ऊपर ये सारे काम हो रहे हैं. इज इट नेसेसरी? अच्छा, इसके पीछे मेनी डिफरेंट रीजंस फॉर दैट. एक तो ये कि अगर स्टोरी में ये है कि जी कि हीरो चला गया जी इंग्लैंड पढ़ने के लिए, तो आप इंग्लैंड को यहाँ क्रिएट नहीं कर सकते. लेट्स सपोज आपने क्लॉक टावर दिखाना है या कुछ भी, यू नो, कोई मॉन्यूमेंट, कोई ऐसी जगह दिखानी, तो यू कांट रियली, यू नो, चीट द शॉट या कुछ ऐसा कर नहीं सकते आप. यू डोंट हैव अ चॉइस देन. या अच्छा, फिर अब बहुत सारी चीजें हैं, कुछ चीजें बड़ी और तरह से भी हैं. कई दफा प्रोजेक्ट कॉस्ट बढ़ाई भी जाती है जानबूझ के. कुछ लोग हैं जो 3 से 4 करोड़ की फिल्म को 8 से 9 करोड़ पे ले जाते हैं. और मैं लंदन नहीं गया, मैं डायरेक्टर हूँ, मैं लंदन नहीं गया, तो मुझे लंदन जाना है, तो उस फिल्म के अंदर लंदन का सीन तो जरूर है. जरूरी है. और लंदन के पीछे, लंदन में तो जो खर्चा हुआ सो हुआ, उसके ऊपर बहुत खर्चा फिर डेबो में चला जाता है ना. तो वो एक्चुअली, यू नो, हम जो लोग हैं, बस कई दफा आपको पता है हर फील्ड में इस तरह के कुछ लोग छुपे हुए होते हैं जो चीजों को खराब करते हैं. तो एनीवेज, एक तो कई दफा तो मस्ट हो जाता है चीजों को करना उस हिसाब से. जहां तक आप लोकेशन की बात करें, वी हैव सच ब्यूटिफुल लोकेशंस एंड नाउ आई कैन सी फिल्म मेकर्स यूजिंग देम. लाइक बहुत सी डिफरेंट लोकेशंस, बलूचिस्तान की तरफ निकल के दूर दराज, मतलब बहुत सारी ऐसी जगहों पे हर ट्रेन मौजूद है, हर टेरेन मौजूद है पाकिस्तान के अंदर. कोई लोकेशन दिखा रही है स्विट्जरलैंड से बढ़कर. मैं इस दफा नॉर्दर्न एरियाज का ट्रिप मैंने किया समर में, लेट समर में. आप यकीन कीजिए शफक के, इट इज सो ब्यूटीफुल के स्विट्जरलैंड इज नथिंग अगेंस्ट इट. आप यकीन कीजिए. सो ट्रू. सो वी हैव लाइक एवरीथिंग हियर. खाम खाम है तो हमें कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है. अगर तो यू नो, अगर शर्त नहीं है कि भाई वहां जरूर जाना है, तो आई डोंट थिंक देयर इज एनी रीजन फॉर दैट. चलिए, ठीक है, थैंक यू सो मच. एक दो कमेंट और आ गए हैं, और वो कमेंट हैं जनाब शहजी भाई कह रहे हैं कि जी थैंक यू, थैंक यू, बहुत शुक्रिया जनाब. और सैयद अली हसनैन भाई आ गए हमारे साथ, कह रहे हैं सलाम, गुड टू सी यू गाइस. शफक, एज यू आर अ फिल्म राइटर, सो व्हाट रोल डज स्टोरी टेलिंग प्लेज इन कम्युनिकेटिंग आइडियाज इन फिल्म मेकिंग? ओह माय गॉडनेस, इतना मुश्किल सवाल पूछ लिया. I think storytelling is definitely an art. अगर कोई भी चीज मैं किस तरह से आपको बताती हूँ, आपका इंटरेस्ट उस हिसाब से डेवलप होगा, मुतवज्जो होंगे आप, डेवलप होगा, यू विल बी लाइक, अच्छा हाँ, यू नो, आप कितना सस्पेंस. अब अच्छा, इस चीज के लिए एक्चुअली अ लॉट ऑफ पीपल डोंट नो द डिफरेंस. स्टोरी राइटिंग, एक तो स्टोरी राइटिंग है ना, और एक है स्क्रीन राइटिंग. स्क्रीन राइटिंग इज एक्चुअली हाउ द फिल्म विल बी, you know, will appear on the screen. Like, एक तो स्टोरी लिख दी गई, जैसे हम कोई नॉवल पढ़ते हैं, ठीक है, या हम कोई स्टोरी पढ़ते हैं, ठीक है. और एक है कि वो फिल्म में इस तरह से दिखाई, किस तरह पहला सीन क्या होगा. चले, आपको स्टोरी ए टू जी सारी पता है, अब पहला सीन क्या होगा वहां पे, जैसे हम फ्लैश फॉरवर्ड, फ्लैश बैक, और जिस तरह से खेलते हैं, you know, film में it has those elements. वो एलिमेंट इसलिए डाले जाते हैं ताकि जस्ट टू मेक इट इंटरेस्टिंग, जस्ट टू मेक द ऑडियंस, यू नो, There, engaged. To watch it till the end, yes. Just to engage the audience. So, there's a difference, yes. And storytelling is definitely an art. ठीक,
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, थैंक यू सो मच आपके सवाल का। सैयद अली हसनैन भाई, शाजी भाई कह रहे हैं कि जी आई एम हैप्पी दैट शफक मैरम कम टू माई शॉप, आई ऑल्सो थैंक मेक हर सूट ऑल्सो। अच्छा ये देखिए, इन्होंने ये आपको नहीं छोड़ा यू। इन्होंने कि सिर्फ वो मुझे ऑफर कर रहे हैं, आपको भी। अब शाजी भाई नहीं आप सलामत रहिए, अल्लाह ताला आपको आपके कारोबार में दिन दोनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए। देखिए आमीन। मैं ये समझता हूँ कि बहुत सारी चीजें ऐसी होती है कि जिनका करना जरूरी नहीं होता, कहना बहुत जरूरी होता है। बहुत कहना, जरूरी। आपने कह दिया, देखिए ये आपका बड़ापन है कि आपने कह दिया, आपने अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। आई एम बिल्कुल, रियली हम्बल एंड सो इज शफक, माशाल्लाह। हम लोग आजकल जिस दौर में हैं, आजकल तो कोई ऐसे कोई जबानी किसी कहता को, भी नहीं है, हाँ किसी हाँ हाँ को बिल्कुल, इनवाइट भी नहीं कर सके, कोई आ ही ना नहीं जाएगा, एग्जैक्टली, नोबडी आ हाँ गया। तो हाँ हाँ बिल्कुल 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 बहुत बिल्कुल बड़ी बात है जी, थैंक यू बिल्कुल, वेरी मच। नहीं बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जनाब, थैंक यू सो मच। अच्छा जी, तो हम बात कर रहे हैं पावर एंड चैलेंजेस ऑफ फिल्म मेकिंग, और बहुत सारी हमने बातें की, और कोई चीज ऐसी शफक जो आप डिस्कस करना चाह रही हो शो पर और हमने अभी तक ना की हो और आपके जहन में हो कि मैंने ये जरूर बात करनी है, वो प्लीज दिस इज द टाइम टू डू आई थिंक देयर आर लॉट मेनी थिंग्स, हम इस पे तो हम इट, जितनी करें बात करें कम है। नहीं वैसे करें, मतलब बहुत सारी बातें, बात हाँ से बात बिल्कुल, निकलती रहती है, लेकिन मैं एक चीज जरूर कहूंगी कि बहुत सारी जैसा फिल्म्स बन रही हैं, पैशन एक चीज है, प्रोफेशन एक चीज है। प्रोफेशनली पैशन और अ प्रोफेशन लॉट दो ऑफ अलग अलग चीजें हैं, बिल्कुल जी बिल्कुल दो अलग अलग चीजें हैं। अगर आपका पैशन ही आपका प्रोफेशन हो और आप उस चीज को, वो एक सेपरेट बात है वो। फिर लेकिन तो अभी मैं देयर इज एक बात नथिंग जो लाइक करने दैट, जा है रहा हूँ, ना। देन दर इज नथिंग लाइक इट, यस। बट वॉट आई एम पॉइंटिंग आउट इज दैट प्रोफेशनली अ लॉट ऑफ पीपल आर मेकिंग डिफरेंट प्रोजेक्ट। जी उसमें आपका कितना हार्ट एंड सोल है वो एक सेपरेट बात। बिल्कुल, आप सिर्फ पैसा कमाने के लिए वो प्रोजेक्ट कर रहे हैं, हम्म, लेकिन फिर ऐसे भी लोग हैं एंड आई थिंक दे आर डूइंग प्रीटी ओके। आई मीन वो अपनी जगह बिल्कुल ठीक है, उनके लिए कोई मुश्किल नहीं है। आई वुड से मुश्किल बिल्कुल उनके लिए हैं जिनके लिए ये एक पैशन है, पैशन, बिकॉज वो एग्जैक्टली क्योंकि वो जो करना चाहते हैं वो उस चीज के पीछे दे रियली नीड टू वर्क हार्ड, और वो असल बिल्कुल में एक एक चीज है जो कॉन्स्टेंटली स्ट्रगल है। सो दैट्स इसमें वेयर द कुछ नहीं, स्ट्रगल कम्स इन। सो बिल्कुल बिल्कुल आई रियली बिल्कुल होप ऑल द बेस्ट टू ऑल द फिल्म मेकर्स हु डूइंग प्रीटी गुड, एंड बिल्कुल, आई रियली विश दैट द गवर्नमेंट शुड एक्चुअली डू समथिंग हाँ डू दिस समथिंग, टाइम हाँ बिकॉज बिल्कुल हाँ हो तो बिल्कुल, काफी रहा है कि जी ठीक है प्रोजेक्ट्स कोई, अब सऊदीया में भी अब हमारी फिल्म लग रही हैं जो कि आई डोंट नो कि सऊदीया कितना में तो हद तक बहुत क्या कुछ है लग जी। रहा है, सऊदीया में तो बहुत कुछ लग सऊदिया रहा है, में आई डोंट नो वो, आई एम नॉट क्वाइट आई एम नॉट क्वाइट अब हैप्पी तो एक अबाउट व्हाट्स कैसीनो हैपनिंग लगने इन वाला है सऊदिया। वहां पर, बिल्कुल जी जी बिल्कुल, मुझे है कि कुछ चीजों को हमें हम इंसान बहैसियत इंसान के हम दीन और दुनिया दोनों को लेके चल रहे हैं, और अल्लाह हम सबको माफ करे। हम आमीन पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम सब अपने आप को बेहतर कर सकें, आमीन, लेकिन एट द सेम टाइम कुछ चीजें हमारे लिए बहुत बहुत माने रखती है, ज्यादा मायने रखती हैं और बहुत स्पेशल हैं, और उस चीज पे बहुत अफसोस से कंप्रोमाइज मुझे नहीं कर कहना पड़ रहा सकते, है कि हाँ बिल्कुल कि वो कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकती बिल्कुल नहीं, भी। आई एग्री, आई कंप्लीटली एग्री। जब गॉड मैंने इज देयर, ही देखा, इज वॉचिंग, लेट्स लेट्स हाँ होप गॉड एवरीथिंग इज इज गुड। वाचिंग, एग्जैक्टली, वी लीव इट टू गॉड के एब्सोल्युटली इन चीजों का जो इनकी हिफाजत की जिम्मेदारी वो अल्लाह ताला ने खुद ली हुई है, हम तो हैं क्या, तो जी अल्लाह ताला जी ने जो भी करना है बेहतर करेगा। बहरहाल बहुत अच्छा एक शुक्रिया सॉरी, जनाब, मैं एक हाँ छोटी सी चीज मैं और ऐड हाँ करना छोटी सी चाहूंगी। चीज, अच्छा बिल्कुल, बहुत से लोग हमें समझते हैं कि जी जो लोग फिल्म इंडस्ट्री से एसोसिएट होते हैं या जो लोग मीडिया से एसोसिएट होते हैं कि हमारे पे बहुत ज्यादा जिम्मेदारी है। जिस तरह से आप एक जिंदगियां हम जिस तरह लाइक जिंदगी गुजारते हैं, ठीक उसी तरह हम पे बहुत ज्यादा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि हम हर कैरेक्टर की जो जिंदगी जिस तरह से उसको दिखा रहे हैं और वो जो जो भी चीजें हम स्क्रीन पे दिखा रहे हैं वो बहुत बड़ी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और उसको प्लीज उसी तरह लिया जाए, उस पर जजमेंटल ना हुआ जाए। देयर इज ऑलवेज अ थॉट बिहाइंड दैट प्रोजेक्ट एंड बिल्कुल वी शुड ऑलवेज लुक इन टू द थॉट कि बिल्कुल, क्यों और किस वजह से की जा रही है। एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली, आई वो थिंक चीज दैट्स ऑल देखनी दैट आई वांटेड चाहिए, टू से। एम्पैथी या आई जो थिंक है बहुत सबको जरूरी, जी बहुत जरूरी है, क्रिटिकल एनालिसिस कभी रहने भी देना चाहिए कि रहने भी बहुत देना जरूरी है कि चाहिए, हम एक दूसरे को क्रिटिसाइज ना करें। सबकी बिल्कुल एक अपनी बिल्कुल जर्नी है, सबका अपना एक बिल्कुल बिल्कुल मामला। थैंक बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। यू सर। सुनील गौर भाई, सुनील गौर भाई आ गए हमारे जनाब, ये भी फिल्म राइटर हैं, फिल्म जर्नलिस्ट हैं, इनके वाह वालिद ओके दैट्स ग्रेट। जो हैं वो बृजेंद्र गौर साहब ने 200 से ज्यादा फिल्में
लिखी और बॉलीवुड की तमाम सुपरहिट फिल्में लिखी उन्होंने, और लव इट। बॉम्बे से मेरे बड़े प्यारे दोस्त रेगुलर व्यूअर मेरे साथ शो पर भी आ चुके हैं, और क्या है सलाम बोथ ऑफ यू, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, वालेकुम सलाम, वेलकम। थैंक यू। सैयद अली हसन भाई ने कहा कि जी फॉर अ बिट कॉन्टेक्स्ट बेसिकली आई एम फ्रीलांस कंटेंट राइटर। अरे बाबा क्या बात है जनाब, इफ आई वांट टू स्विच टुवर्ड्स फिल्म राइटिंग व्हाट इज द पॉसिबल रोड मैप, रोड मैप बताएं जी फिल्म राइटिंग का। फिल्म राइटिंग का रोड मैप आपको ये कंपटीशन मेरे देने हाथ वाले हैं में, ये मेरे हाथ से इनको इनबॉक्स करके बता रहा है। ये गोर और दाव पेज जो है ना, ये अलग पब्लिक में से नहीं बता बता रही सकते, हूँ। पब्लिक में नहीं इस बता सकते। प्रोग्राम ठीक में बड़ा लंबा लंबी डिबेट हो जाएगी। ठीक हो गया जी, बहुत शुक्रिया आपका। सुनील गौर भाई कह रहे हैं कि हाउ वुड यू डिफाइन अ गुड फिल्म मेकर। शफक जी देखिए जी, हमारे यहाँ एक गुड फिल्म मेकर वो है जिसकी फिल्म हिट है, इरिस्पेक्टिव ऑफ कि मैं और आप क्या सोचते हैं, क्या चाहते हैं। हम मैसेज को देख रहे हैं। हम अगेन वही वाली बात आ जाती है कि कई दफा ऐसी चीजें होती हैं, कुछ चीजें ऐसी करनी पड़ती हैं कि जिससे बिल्कुल हम कुछ चेंज ला सकें, ऑडियंस की सोच में चेंज ला सकें, लोगों के लोगों के साथ कनेक्ट कर सकें ऑन अ वेरी डिफरेंट लेवल ऑल टुगेदर। लेकिन एट टाइम्स वी लेवल वॉन्ट के टू लोगों प्लेस के साथ पे कनेक्ट। एग्जैक्टली, बट एट टाइम्स सिंस आज अभी हमारी फिल्म इंडस्ट्री जिधर खड़ी है, अभी हम शेकी लेग्स पे खड़े हैं, वी आर स्ट्रगलिंग, तो हम इस वक्त बड़े ही नपे तुले तरीके से चल रहे होते हैं क्योंकि फाइनेंसिस का बड़ा एक इश्यू रहता है। तो हमने जितने लिमिटेड फंड में जो चीज प्रोड्यूस करनी होती है, निकालनी होती है, उसको वी नीड टू बी वेरी सेफ कि क्या वो चीज वाकई चलेगी, आर आर पीपल रेडी टू टू यू नो सी दैट, टू वॉच दैट। तो उस वजह से थोड़ा सा हम फंस जाते हैं। अदरवाइज एक गुड फिल्म मेकर वो है जो अपनी सोच को लेके उसको पूरी तरह से ऑडियंस तक रीच आउट कर सके और ऑन करके, कम्युनिकेट ऑन कर सके ओन करके, बिल्कुल करके पूरी ऑनरशिप के साथ, और जो वो एक्चुअली में बनाना चाहता है और दिखाना चाहता है वो लोगों वो तक ठीक दिखाए, उसी तरह पहुंचे, उसी तरह पहुंचे बिल्कुल विदाउट एनी एग्जैक्टली एम्बिगुइटी। ये बहुत बड़ी जीत है या मेरा ख्याल से। डिक्टेशन लिए बगैर जी, बहुत सारी जगहों पे चेंजेस हो जाती है ना, तो वो अगर ना डिक्टेशन होती हो है ना, ये तो आई सीन थिंक शूट कर लो, वो आपका सीन चेंज कर लो। हाँ या बिल्कुल तो आपका आई थिंक ट्रू एसेंस जो जो है वो वैसा ही पहुंचना चाहिए लोगों तक, वो दिल से दिल तक वाली बात है। तो एक दिल बिल्कुल से निकले तो फिर दूसरे दिल तक पहुंचनी चाहिए, तभी बात बनती है। अच्छा शफक, एक मैं आपसे सवाल पूछना चाह रहा था, वो मुझसे मिस हो गया, बहुत शुरू में मुझे पूछ लेना चाहिए था, लेकिन मुझे इस वक्त याद आ गया। फिल्म मेकिंग का रोड मैप क्या है, क्या क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस किस ऑर्डर में होनी चाहिए कि एंड ओके। प्रोडक्ट हमारी एक सक्सेसफुल फिल्म निकले। सक्सेस को एक्चुअली मतलब किस हाँ तरह से डिफाइन हम कैसे डिफाइन कर करना सकते हैं, लेकिन मुश्किल है, बट क्या मुश्किल है, स्टेप्स वाकई मुश्किल लिए है। गए, कहाँ से शुरू किए करें और कहाँ एंड देखिए, जाए। राइट, अगर आप स्टेप्स टू फिल्म मेकिंग पूछ रहे हैं तो डेफिनेटली फिल्म मेकिंग कहाँ से शुरू होती है, पहले कागजों पे हम एक फिल्म बनाते हैं जिसको इवेंचुअली हम स्क्रीन तक लेके जाते हैं। अ लॉट ऑफ पीपल आर यू नो पार्ट ऑफ दैट प्रोसेस। तो प्रोसेस वो एक प्रोसेस या बिल्कुल उसमें आपके आपकी फिल्म पहले जब कागजों पे बनती है तो फिर वो कागजों पे काफी टाइम लेती है क्योंकि उसकी फर्स्ट कॉपी, सेकंड कॉपी, थर्ड कॉपी, अल्टीमेटली यू नो यू सी इट फ्रॉम डिफरेंट एंगल्स एंड यू देन डिस्कस इट हाउ थिंग्स विल मूव एंड ऑल। उसमें बहुत सारी डिटेल्स उस पे ही हम एक्चुअली कागजों पे ही करते हैं, सच एज के जी एक कैरेक्टर, अगर सिंस हमें कैरेक्टर्स के ऊपर बड़ा काम करना पड़ता है तो दिस इज आई लाइक आई एम टॉकिंग अबाउट एज अ राइटर, कि एज अ राइटर क्या क्या चीजें हम उसमें इनकॉर्पोरेट करते हैं। ठीक नेचुरली जितना स्ट्रांग आपका कैरेक्टर होगा उतना ही स्ट्रांग ग्रिप रहेगी और वो अपना आप डिलीवर कर सकेगा और लोगों को एक्चुअली अपनी तरफ मुतवज्जो कर सकेगा। तो एब्सोल्युटली आई थिंक हम स्ट्रांग कैरेक्टर्स हम जब बनाएंगे तो हमारी फिल्म लोगों के दिलों में बड़ी देर तक रहेंगी, लोगों के दिमागों में बड़ी देर तक रहेंगी। हमारी आजकल की जो फिल्म हम देखते हैं उसकी सबसे बड़ी जो मतलब बहुत देर वो सस्टेन नहीं कर पाती। आपने देखा पहले हम कुछ फिल्म देखते थे, जब पुराना हम पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री का दौर याद करें तो वो फिल्म आज तक हमारे साथ हैं, यू नो दे हम स्टिल अभी देखते ट्रैवल हैं विद उनको, अस, हम दे स्टिल अभी पार्ट चाहे ऑफ वो अस। ब्लैक एंड व्हाइट। हाँ बिल्कुल, वो दोबारा दुपट्टा देखते और हैं वो, और बिल्कुल जी, बहुत दिन हुए बिकॉज वो और क्या हुआ, कैरेक्टर्स, बिल्कुल बिल्कुल बिकॉज वो कैरेक्टर्स आज भी जिंदा है। आज भी तो जिंदा है। हमें ऐसे कैरेक्टर्स पे काम करना पड़ेगा ताकि वो कैरेक्टर्स, उनके साथ हमें इंसाफ करना पड़ेगा, वो कैरेक्टर जैसा है उसको उसी हाल में लेकर चलना पड़ेगा, फिर ही हम कुछ कर सकेंगे। फिर कागजों से निकल के जब ये चीज आती है फाइनली स्क्रीन के ऊपर,
तो फिर बहुत सारे और मामले आ जाते हैं उसमें, कास्ट, राइट कास्ट, कॉस्ट्यूम, द वार्डरोब, आर्ट डिपार्टमेंट इन्वॉल्व होता है, जो कि अगेन आर्ट डायरेक्शन के हवाले से अगर मैं देखूँ तो वो एक, अब मेरे लिए अपना थोड़ा सा काम है ये, जी। या मेरे लिए थोड़ा सा ये एज मिल जाता है कि इफ यू आर राइटर एंड एन आर्ट डायरेक्टर, तो एटलीस्ट वो जो दो डिफरेंट माइंड्स आपस में कोलाइड करके कई दफा कोई हाँ, तो एक वो चीज अपनी नहीं बात नजर आ समझाने पाती। की कोशिश हाँ करता है, बिल्कुल हाँ, तो वो चीज नहीं होती। लेकिन एट द सेम टाइम आई थिंक कि बहुत ज्यादा जरूरी है कि बहुत सारे लोग इसमें बैठ के कॉन्ट्रीब्यूट करें, ताकि ये एक यक्सानियत का शिकार ना हो जाए कोई भी ना हो प्रोजेक्ट, जाए। क्योंकि जब आपको एक बिल्कुल ही बंदा कर रहा होता है तो वो एक ही तरीके से कर रहा होता है ना, बिल्कुल तो बहुत सारी जब डिफरेंट चीजें मिलती हैं तो बहुत सारे डिफरेंट होराइजन खुलते हैं, तो ट्रू, विच इज ऑलवेज फॉर द बेटरमेंट ऑफ द प्रोजेक्ट। तो वेरी ट्रू, बिल्कुल ठीक कहा, दिस इज हाउ बिल्कुल इट ठीक। इज। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। तो जनाब, हमने बहुत सारी बातें फिल्म मेकिंग के हवाले से की और उनके चैलेंजेस और पावर भी हमने डिस्कस किया। हम बात करेंगे अब यू एंड क्यू की। वक्त हुआ जाता है यू एंड क्यू सेगमेंट का, उसमें है यू एंड क्यू यानी कुरैशी। ठीक है जी, ओके, राइट, इसमें हम ये तो क्या क्यू करते एंड हैं, क्यू होना चाहिए, क्यू एंड क्यू होना चाहिए। हाँ चलें ठीक है, क्यू एंड क्यू, इसको राइट, यू एंड क्यू की बजाय क्यू एंड कुरैशी, कुरैशी एंड कुरैशी, बस बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए, बट यू एंड क्यू है। इसमें हम आपसे एक रैपिड फायर खेलते हैं, ठीक है। मैं आपको एक वर्ड दूंगा और उसमें जो चीज आपके जहन में आती है पहली, अनसेंसर्ड, वो आपने कह देनी है, ठीक है। ओके, और उससे पहले हम आपसे दो सवाल मैं आपको दूंगा, उन दो सवालों के आपने जवाब देने, मल्टीपल चॉइस ये सवाल होंगे, उसमें आपको मल्टीपल चॉइस दूंगा और आपने उसका जवाब देना है। रेडी है आप? जी बिल्कुल। शुक्रिया। आप एक फिल्म में, अपनी फिल्म नहीं है, किसी और की फिल्म है, ठीक है, ओके उसमें आप हीरोइन कास्ट हो गई, ठीक है। हाँ, ओके और अब आपको अपना हीरो पिक करना है, आपको ये अख्तियार दिया गया है कि आप अपना हीरो खुद पिक करें, ठीक है। तो राइट ओके ये पांच नाम मैं आपको बताऊंगा, उनमें से पिक करना है, अहमद भाई को पिक नहीं करना आपने, ठीक है। फवाद ठीक ओके फवाद खान, फिर हैं हमजा अब्बासी, एहसन खान, इमरान राइट अब्बास और ओके राइट, फैसल कुरैशी। सो इट वुड आइदर बी नहीं, आए फवाद, इधर नहीं, एक पिक करना है। ओके ओके फवाद अब्दुल देन, अच्छा राइट, फवाद, फवाद ठीक है जी, फवाद, आपको बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, द क्यूट वन है। अच्छा, उसी हाँ फिल्म में आप हीरोइन हैं और अब आपको अपनी साइड हीरोइन पिक करनी है, पांच नाम बताऊंगा उसमें से आपको एक पिक राइट करनी है, अपनी बेस्टी को पिक नहीं करना आपने, ठीक है। नंबर एक सनम बलोच, नंबर ओके ओके दो माबरा, नंबर तीन मायरा खान, नंबर चार सबा कमर और नंबर पांच महवेश शाह खान। सबा कमर, सबा कमर, क्या बात है, क्या बात है, बहुत जबरदस्त। कोई वजह सबा कमर को पिक करने की? क्या वी ऑल लव हर, आई मीन आई थिंक शी इज अ बात, फिनोमिनल आर्टिस्ट, कोई शक नहीं, मेरे शो पर आप यकीन कीजिए कि शी इज ऑन द टॉप फ्रॉम she is, ऑल she ऑफ द is. रेस्ट, शी इज ऑन द टॉप अंटिल नाउ, ठीक है। बाकी बाकी सब भी बहुत अच्छे हैं, सब भी लाइक बहुत अच्छे हैं मेरे माहिरा हिसाब से। खान, हाँ महवेश हाँ हयात, हाँ हाँ बिल्कुल, लेकिन सिंस आई हैव टू पिक वन, तो हाँ बिल्कुल यू बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा जनाब, अब आप रेडी हैं रैपिड फायर के लिए, ठीक है। जी बिल्कुल घर, शूट सुकून, ये बहुत लोग कहते हैं, ये वाकई सुकून, घर जब मैं कहता हूँ बहुत सारे लोग सुकून, मैं ही मुझे रिपीट करके अपने शोज देखना पड़ेंगे ये वाले सेगमेंट स्पेशली, और बहुत सारे लोगों ने सुकून कहा है, तो डेफिनेटली इसके पीछे जो है वो बहुत सारी चीजें हैं, और बहुत शुक्रिया आपका कि आपने ये जवाब दिया। चाय, चाय, आह रिलीफ, अमार भाई को क्यों देख रही हैं आप? नहीं अबाद इज नो वे, चाय, वैसे चाय से अमाद ही याद आने चाहिए, वही तो कह रहा बाकी हूँ ना, एग्जैक्टली उनकी वजह से मैंने चाय शुरू की है, बिल्कुल अच्छा, सही बात, क्योंकि उनको गुड शौक है। पॉइंट, हाँ जी अच्छा ठीक है। जी बिल्कुल, हवा, हवा, अलाइव, लाइफ, जिंदा रहने के लिए, बहुत जरूरी, लाइफ लाइफ, लाइफ, या हवा लाइफ, इज लाइफ, बिल्कुल ठीक है। घोड़ा, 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 लॉयल, लॉयल, क्या बात है, लाइक वफादार, आफ्टर अ डॉग, क्या यस, हाँ, आफ्टर द नो, डॉग, बिल्कुल। जी जी बिल्कुल, पहाड़, पहाड़,
खूबसूरत बिरयानी, यमी, यम्मी। आई अच्छा ठीक है, एम हंग्री, मैंने कहा यहाँ पे आप, माई ऑल टाइम यहाँ फेवरेट, पे आई जस्ट लव इट। अमाद भाई को ना आप शामिल कर दीजिएगा। मैंने कहा, सोचा कहीं पे कहेंगे कि अमाद को बहुत पसंद है तो नहीं, वो मुझे बहुत पसंद है आपको बिरयानी बात पसंद है। ठीक है, फूल, जी। फूल, खुशबू, खुशबू। अगला लफ्ज है चमचा। चमचा, बहुत सारे। बहुत सारे। ओके चलो, ठीक ठीक है, अगला ओके। दोस्त, लफ्ज है दोस्त। कोई एक, कोई एक, क्या बात है, क्या बात है। इवेंचुअली विद अगला, टाइम यू हाँ रियलाइज ऑफकोर्स बिल्कुल बिल्कुल, बहुत हाँ सारे साथ होते हैं मगर कोई एक दोस्त होता कोई एक दोस्त होता है, है, ऐसे ही बिल्कुल बिल्कुल जी। बिल्कुल। बिल्कुल, अगला लफ्ज है पड़ोसन। पड़ोसन, बड़े आपने ढूंढ ढूंढ के वैसे निकाले। पड़ोसन, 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 आप सहेली, फिल्म राइटर हैं, पड़ोसन। आप फिल्म राइटर हैं तो थोड़ा सा कुछ हम भी लिख लेते हैं, है बस मेरा टाइम शुरू होता है 7-10 बजे के बाद स्विच ना। बस ऑन होता है मेरा, आपका बिल्कुल स्विच ऑन, बल्कि अब होने वाला होगा, 1 घंटे में हो जाएगा आपका स्विच ऑन। जी, बिल्कुल। माय किड्स तो वुड बी स्लीपिंग एंड आई विल बी लाइक है ना, ऑल अप फॉर इट, एग्जैक्टली यू नो। एग्जैक्टली। तो अब क्या बताया आपने, हाँ, पड़ोसन का सहेली, सहेली आई है। हैव अ फ्रेंड, या आई अच्छा, हैव अ फ्रेंड, अरे वाह यस। वाह, क्या बात है। या कहेंगी शायद कि माँ से दूर रखना चाहिए, लेकिन नो नो, आई थिंक ट्राइड एंड टेस्टेड है, अल्हम्दुलिल्ला, ठीक है, चले बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल। अमाद भाई, हम लोग राइटर मोड में बात कर रहे हैं तो बिल्कुल माइंड नहीं कीजिएगा प्लीज। मोहब्बत, मोहब्बत, अमाद, अरे वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। अमाद भाई, अब आप क्या कहेंगे इस पे। अगला लफ्ज है उल्लू। लू, उल्लू सीधा करना, ये याद आ गया मुझे उल्लू सब। सीधा बहुत से लोग कर रहे होते हैं ना अपना उल्लू सीधा कर रहे होते हैं, बिल्कुल अगले की बेशक बिल्कुल, पूरी की पूरी वो कहते हैं कुटिया ही डुबो दो, हाँ लेकिन कुटिया अपना डुबो उल्लू दो सीधा कर, लेकिन अपना उल्लू यस सीधा कर लो। एग्जैक्टली, सेल्फिश लोग, एब्सोल्यूट बिल्कुल बिल्कुल। जी। कहानी, कहानी सुनानी है, सुनानी कहानी सुनानी है, क्या बात है, अभी बाकी है, अभी अभी बाकी है, पिक्चर अभी आती है मेरे बाकी, दोस्त। बिल्कुल बिल्कुल, इट्स इन माय हार्ट। आई क्या बात है, क्या बात है। गधा, गधा गधा ही रहेगा, गधा गधा ही रहेगा बेचारा, मजलूम है ना। गधा गधा ही रहेगा, हाँ मजलूम बेचारा, की किस्मत में लिख दिया गया कि वो गधा है। हाँ बिल्कुल ठीक है। सांवला, अट्रैक्टिव, सामला, अट्रैक्टिव, क्या बात है, हर आदमी ये जवाब देता है, अट्रैक्टिव, खूबसूरत और ये सारी चीजें, क्या सामला बात इज है, क्या अट्रैक्टिव, बात है ना। हाँ, बिल्कुल है, अगला लफ्ज है हर कलम, आदमी एक अपना कमाल, कलम, क्या बात, ताकत, ताकत, क्या बात है। सास, माई लव, शी इज नो मोर, आई जस्ट, इन्न लिल्लाहि माँ, व इन्ना सास इलैहि नहीं बल्कि माँ, मुझे माँ कहना चाहिए, राजिऊन, वाह क्या बात है, माँ। क्या बात। सुकून, सुकून, काम, काम, बच्चे, काम से सुकून, सब बच्चे, वाह सब, सब था क्या बात, क्या, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। रूह, रूह, पाक, चालाकी, चालाक सीखनी पड़ेगी सीखनी पड़ेगी, नहीं है बिल्कुल या नहीं। अच्छा नहीं, थोड़ी बहुत से तो काम चलाना पड़ता है, थोड़ी है ना, बहुत थोड़ी तो होनी भी चाहिए, बहुत होनी बिल्कुल चाहिए, होनी होनी चाहिए चाहिए, ना, थोड़ी बहुत होनी तो चाहिए, है, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का शुक्र यस। है, थोड़ी बहुत। संजीदगी, संजीदगी, जिंदगी, जिंदगी, जिंदगी के मैंने साथ कहा कहेंगी, संजीदगी आई जाती मैंने कहा कहेंगी कि सीखनी पड़ेगी। है। नहीं, बिल्कुल जिंदगी के साथ आई जाती है संजीदगी। ठीक है, लीडर, कायदे आजम मोहम्मद क्या अली के बात, ना, वाह। फॉर अभी श्योर, 25 25 दिसंबर, ताज़ा ताज़ा है ना उनकी बर्थडे, दिस नॉट तो द लीडर, क्या बात है। बॉस, या आई थिंक, आई डोंट नो, कब कब हमें कोई लीडर मिले, बॉस, बॉस, आई एम द बॉस। अमाद भाई बी केयरफुल, ठीक है, ये आप देख लीजिए इस वक्त अब ये रिकॉर्ड हो गया, ठीक है। अगला आई विल बी लफ्ज स्लीपिंग,
लव्स हाँ बहुत देर से कमेंट नहीं आया ना उनका, तो ही मस्ट बी स्लीपिंग। काला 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 इज लाइक यू नो स्ट्रॉन्ग. आई मीन स्ट्रॉन्ग, व्हाट टू से अबाउट ब्लैक. ब्लैक इज ब्लैक इज वेरी या स्ट्रॉन्ग, इट वेरी हैज ऑल द पावरफुल, स्ट्रेंथ. आई मीन इतनी स्ट्रेंथ होती वेरी है कि वो पावरफुल. सारे कलर्स को अपने अंदर जो है सब कलर्स को अपने अंदर लेता डिस्कार्ड कर लेता है। बिल्कुल बिल्कुल, है. वेरी राइट. पावरफुल। हाँ सही कहा आपने, या बिल्कुल ठीक है। निहारी, आह पेट दर्द. निहारी तो है? निहारी वुड बी माय लास्ट ऑप्शन. यस इट्स लाइक अच्छा टू अच्छा बस अच्छा टू हैवी फॉर मी. टू हैवी, चलें ठीक है। वक्त वक्त किसी जी, के लिए नहीं रुकता. किसी के लिए रोकता चलता रहता है। बिल्कुल या बिल्कुल। या या अगला लफ्ज है दिल। दिल साफ. साफ होना चाहिए, बिल्कुल। और आखिरी लफ्ज है शफक के लिए पाकिस्तान। ए जान मेरी जान, माय लव क्या बात फॉरएवर. क्या बात है। तो जनाब ये था UNQ, आई होप कि आपने एंजॉय किया होगा। मैं बहुत एंजॉय करता हूँ इस सेगमेंट को, बहुत और हमारे जो दिस व्यूअर्स हैं ये वाज भी बहुत एंजॉय करते हैं। थैंक यू सो मच, दिस वाज टफ रियली। इतना आसान या तो आई मीन छोटे पता एक लफ्ज है को मैंने इतना कभी मुश्किल। सोचा नहीं. हाँ अचानक वाली जो चीजें होती है ना टाइम्स यू नो ये आई मीन कभी सोचा नहीं कि आप क्या जवाब दें. वो है आई ना, फाउंड इट टफ. हाँ या बिल्कुल। टफ चले चले चले, ठीक है जी। बट सैयद अली गुड. हसनैन भाई कह रहे हैं कि गुड इनसाइट शफक, थैंक यू सो मच ना, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और ओ माय गुडनेस, ये तो बड़ा लंबा कमेंट हो गया, सॉरी सॉरी सुनील भाई। की कमेंट शफक इस लाइव के बाद देख लेंगी और इसको पढ़ लेंगी इंशाल्लाह। मैं पढ़ देता हूँ, कह रहे हैं कि माय फादर राइटर ब्रजेंद्र गौर रोट फिल्म्स लाइक द ग्रेट गैम्बलर, शर्मीली, कटी पतंग, अनुराग। कटी पतंग मुझे बहुत पसंद है जनाब, बड़ी जबरदस्त फिल्म। गीत गाता चल, वारंट, लाल पत्थर, दुल्हन वही जो पी अमन भाई, एटसेट्रा एटसेट्रा। आई एम फ्रॉम बॉम्बे इंडिया। आई एंड माई ब्रदर राजेश गौर आर फिल्म जर्नलिस्ट एंड आर फर्स्ट बुक द लाइफ एंड टाइम्स ऑफ राइटर बजेंद्र गौर इज आउट नाउ। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया ग्रेट टू नो माशाल्लाह। दैट ब्रदर. दैट्स वेरी सुनील नाइस. गौर भाई फिर कह रहे हैं जावेद शेख एंड मायरा खान, मायरा कैन मेक अ गुड पेयर। थैंक यू सो मच ना, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। और लवली प्रोग्राम, फिल्म आर आवर लाइफ, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। और मुर्शिद, अब ये मुर्शिद अहमद भाई ने गॉड किसको कहा, आपको मुर्शिद कहा? बस जी मेरे ख्याल इन्होंने बॉस वाला कमेंट पढ़ लिया. बहुत सारे कमेंट अब सुना इन्होंने, बस मुर्शिद कह दिया उन्होंने, कहा भाई पीर हूँ बॉस मुर्शिद। वाला कमेंट. बॉस वाला कमेंट, अच्छा मुर्शिद, ठीक है जी, बॉस वाला कमेंट, ठीक है जी मुर्शिद, ठीक है जनाब। डॉक्टर सैयदा जन्नत अली, किधर हैं भाई आप? डॉक्टर सैयदा जन्नत अली, इस्लामाबाद जाने का मतलब ये नहीं है कि आप वहां जाकर के आप गायब हो जाएं, और आप वहां अगर हैं इस्लामाबाद में तो शफक माद से भी जरूर मिलिए, और बहुत जबरदस्त शख्सियत की मालिक हैं। डॉक्टर सैयदा जन्नत अभी मूव हुई हैं कराची से इस्लामाबाद, वहां पर काम कर रही हैं हॉस्पिटल में। और कह रही अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर वेरी यू? नाइस. नॉट श्योर, थैंक यू सो मच ना, बहुत बहुत शुक्रिया। वालेकुम सलाम. और सैयद जन्नत अली फिर कह रही ये हैं कौन सी कि डॉक्टर यू है? लुक लाइक ब्यूटीफुल शफक, ये थैंक यू सो फिजिशियन मच. थैंक फिजिशियन डॉक्टर यू. हैं। हाँ जी, ये फिजिशियन डॉक्टर ओके हैं ओके ओके. और वहाँ पर हॉस्पिटल में काम कर रही हैं, शिफा में काम कर रही हैं आजकल माशाल्लाह। थैंक यू सो मच ना, बहुत ग्रेट. बहुत शुक्रिया। यार मेरी भी तारीफ कर दिया करो कभी कभी, तो ज्यादती है। तो आपने मेहमान की तारीफ कर दी और आप पतली गली से निकल ली जन्नत, ये तो खैर सारी बात है। तारीफें आपसे शुरू हुई थी सारी तारीफें. आपने कहा नहीं, इतनी देर से आपकी तारीफें हो रही है और मैं गाड़ी जल रही हूँ, वक्त आप ही फिर मुझे इनाम की मिला, तारीफें और अब आप कह रहे हैं कि मेरी तारीफ भी हो कर दिए। रही. इससे बिल्कुल थोड़ा सा तो फिर हमारे इससे भी आ जानी भी रहना चाहिए चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल। नहीं नहीं बिल्कुल. बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू थैंक यू सो सो मच. मच, थैंक बहुत यू. शुक्रिया। चलिए हमारा जो आज का टॉपिक है उसके वाले से आपका क्या फाइनल मैसेज हमारे व्यूवर्स के लिए? फाइनल मैसेज ये है कि आई थिंक यू शुड फॉलो योर हार्ट. बीइंग एज अ राइटर, अगर कोई राइटर है या कोई यू नो फिल्म मेकर है तो प्लीज वो करें जो आप एक्चुअली करना चाहते हैं, जो आप दिखाना चाहते हैं. बिकॉज आई नो कि थोड़ा सा चीजें मुश्किल होती हैं बट यू नो वेरी सून थिंग्स विल वर्क आउट. इट टेक्स टाइम यस बट इवेंचुअली विल गेट देयर.
we need to bring the cinema at a certain level jahan pe you know logon ko entertainment ke sath kuch acha seekhne ko mile aur inshallah wo waqt jald aayega inshallah bilkul hoga bilkul hoga thank you so much bahut shukriya aapke message and I really hope the best 2020 for everyone may be blessed inshallah for all thank of you so much jazakallah khair thank you so much aur janab سیدہ جنت علی کا کامنٹ لے لیتے ہیں اس کے بعد شو کو ہم اینڈ کرتے ہیں کہہ رہی ہیں کہ آپ تو ہیں ہی نا آپ کو ضرورت نہیں ہے ٹھیک ہے جی بالکل ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ بہت شکریہ ڈاکٹر سیدہ جنت علی آپ کا اور جناب سنیل کور میں نے کہا ویری لائیولی پروگرام اعجاز بھائی اینڈ شفق جی تھینک یو سو مچ جناب آپ کو پسند کرنے کا بہت شکریہ اور جب میڈیا کے لوگوں سے تعریف آتی ہے تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ یار ہاں شاید میں کچھ تھوڑا سا آٹے میں نمک کے برابر شاید میں کچھ کر پا رہا ہوں اور آپ لوگوں کو جو پسند آ رہا ہے یہ میں کہتا ہوں کہ دی بیوٹی لائز ان دی آئز آف دی بی ہولڈر آپ کی خود اپنی آنکھیں اتنی خوبصورت ہیں کہ آپ کو خوبصورتی کے علاوہ کچھ اور نظر نہیں آتا ورنہ خامیاں کوتاہیاں میں بہت کرتا ہوں اور ہیں مجھ میں بہرحال آپ کی تعریف کا بہت شکریہ شعیب احمد بھائی ہمارے ساتھ آگے ہیں رفیع اللہ کاکی کو انہوں نے جناب ٹیگ کیا ہے بہت شکریہ جناب شعیب بھائی آپ کا ٹیگ کرنے کا تھینک یو سو مچ چلیں جناب شفق آپ کا بہت بہت شکریہ ڈریم ٹیلی ویژن کی طرف سے اعجاز قریشی شو کی طرف سے میری طرف سے میری پوری ٹیم مجھے اس شو کو رن کرنے میں ہیلپ کرتی ہے ان کی طرف سے تمام ویورز جنہوں نے اس شو کو لائیو واچ کیا کامنٹ کیے آپ سے بات کی یا وہ لوگ جو اس شو کو اپنی ٹائم زون کے مطابق ریکارڈنگ پہ چاہے وہ فیس بک ہو یوٹیوب ہو یا یہ ٹویٹر پیریسکوپ پر بھی لائیو ہے اس وقت وہاں ہو جو بھی واچ کریں گے کامنٹ کریں گے ہم تمام کی طرف سے آپ کا بہت بہت شکریہ تھینک یو سو مچ اٹ واز اے پلیزر ہیونگ انوائٹ می دیٹ یو انوائٹڈ می تھینک یو سو مچ تھینک یو اللہ حافظ بہت شکریہ یونیورسٹی ہے ہمارے ساتھ شفق احمد آل دا وے فرام اسلام آباد پاکستان جو کہ فلم رائٹر ہیں اور آرٹ ڈائریکٹر ہیں فلمس بناتی ہیں اور ان کی فلم 2017 میں وسل کے نام سے منظر عام پہ آئی جو انشاءاللہ جیسا انہوں نے بتایا کہ جلدی یوٹیوب پر آنے والی ہے لیکن اگر آپ وہ فلم دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ان کو فالو کیجئے اور ان کو ان باکس کر کے آپ ان سے پوچھیے کہ فلم کہاں پر ریلیز آپ نے اگر اپنے سٹی کے سنیما ہاؤسز میں فلم چلوانی ہے تو بھی آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں ان سے ضرور رابطہ کیجئے تاکہ وہ فلم جو ہے وہ آپ کے علاقے میں دکھائی جا سکے آئندہ شو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے انشاءاللہ پھر کسی اور مہمان کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا اس وقت تک اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے اللہ حافظ السلام علیکم